A very good morning to our lively gathering. I heartily welcome IOPT team members, our principal sir, our participants, our executive dean, SS Pancholi sir, and all our gathering over here. On the second day of the webinar on astrophysics and space sciences in association with IOPT RC7, organized by the physics department of MUIS College, Ganpat University. I hope you all must have learned something from day one of webinar. So it will be same like yesterday. We will be having two lectures from 10 a.m. to 12 p.m. by our eminent speakers, Dr. Mehul Pandya sir and Mr. Darshan Patel sir, followed by a question hour session after each lectures and a mentee and also a feedback form filling at the very end of the session, which will be provided in the chat box. Also, a word of thanks, which will be delivered by Dr. Dipshika Panoli in the end of the session. Secondly, for e-certificates, participants have to be present on both the days of the webinar. Now, I would especially like to thanks our and welcome our Executive Dean, Faculty of Science, Principal of Pharmacy College, Professor S.S. Pancholi, sir, on the second day of the webinar. And I would request you, sir, to address our gathering with your warm and motivating words, sir. Over to you, sir. Thank you, ma'am. A very warm welcome to all the dignitaries on the dais on this celebration of International Day for Astronomy. The physics department has taken the initiative, and I would say, the science college staff has been celebrating these particularly Science Day and other kind of celebrations, which mark the importance of different aspects of sciences in normal life. On this occasion, I congratulate the team. I welcome the guest speakers, particularly. It is really heartening to know that we have been fortunate enough to get cooperation and support from ISRO. I thank known to a common man that everyone is now aspiring and understanding how the space organization is contributing to everybody's life. We have been successfully launching the satellites, and we have agriculture satellites, climate satellites, and all. But the Chandrayaan mission has made it really everybody's focus of talk. On this occasion, I also would like to welcome Dr. Joshi Parasaheb, who has been kind enough to be present here, Dr. Darshan Desai, Professor Darshan Kumarji, the office bearers of Indian Association of Physics Teachers. Normally, P for me represents pharmacy, and I am used to most of the time of pharmacy. Physics has been a part of life at all stages, and the role which space and astronomy has played in human kind's evolution is largely, I would say, it is everybody's. They are, I would say,
they feel that these are the fields, like what is happening in space, everybody cannot see. Similarly, what is happening in our bodies or in the chemical structures, atoms and subatomic particles, nobody can see. So the scientists have the responsibility, who know the things, how they are happening, and they are actually having those experiences to bring these knowledges to common man. And because of the missions like Chandrayaan, and if you talk of the initial the satellite journeys from starting from Apollo, and the mankind has been behind to know the secrets of nature. And physicists, and specifically the space scientists and astronomers, they have contributed a lot. And young minds are always enthusiastic to learn more. When we visit Science City, or when we visit Vikram Sarabhai Center, we come face to face, even seeing the different types of mirrors that will produce different images of yours, and that makes a common man understand that how physical principles they are utilized by scientists. Of course, we in our physics laboratories make the student learn various principles of, say, conductivity and resistance, or thermodynamics, or fluid mechanics, etc. But when it comes to seeing a rocket being launched, or studying of some stars being made by huge telescopes, recently there was a red moon being observed by observatories. When these kind of events happen, and nowadays more masses are getting joined, they are getting interested in witnessing such events and correlating them. So the interest of youth is rising, and I would congratulate that such senior scientists, they have come forward to make the present students and aspiring students, I would say, who must have joined this webinar, to make aware about the recent developments in the field of space science and astronomy, and also I would say, sow the seeds in the minds of the students who are thinking on deciding their career paths, that this offers a great opportunity, and it is actually highly adventurous to take up physics as a core course, and they can see themselves working in some or the other, say, organizations of repute like ISRO. So on this occasion, it gives me pleasure to welcome the dignitaries and congratulate the science department, science college, and physics department to having thought of arranging such a webinar, which is highly informative and motivating to the current generation. I hope to the participants, it should be highly valuable. It would set the ball rolling for them to actually move ahead into a very enchanting career path. And the guidance for such senior persons, it is always welcome. You are not able to interact in your normal life and get exposure to the things which these eminent persons working in reputed organizations like ISRO, what they are doing, what are their future plannings, how our nation is being supported by such institutions. That insight can be very easily
and in a very motivating way, which I hope would be presented during this seminar. So wish you all a very happy learning. And again, I would like to thank Dr. Mehul Pandya and Dr. Darshan for being kind enough to support the cause, and also the Association of Physics Teachers to have collaborated for this course. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you for giving a brief definition of physics and space sciences and all the technology. It was really wonderful, sir. So now moving forward and starting our day, before that, I would request a professor of physics from MUIS College, Dr. Darshan Desai, to introduce our first excellent speaker from ISRO of day two of webinar on astrophysics and space sciences. Over to you, Darshan, sir. Thank you. Thank you very much, Priyanka, ma'am. On behalf of Physics Department, MUIS, I'm very grateful to welcome Dr. Mehul Pandya, our first speaker of the day. Dr. Mehul Pandya, Planetary Sciences Area at SAC ISRO, Ahmedabad. Mehul sir did his bachelor's and master's in physics from Gujarat University and taught the same at both levels. He then went ahead to do his postgraduate diploma in atmospheric sciences from the Joseph Fourier University, France, and returned to India for his PhD in physics from Gujarat University. After joining ISRO, he has been contributing to various R&D activities of ISRO in the field of remote sensing of biosphere and atmosphere. He has contributed in terms of applications of EO and planetary sensors onboard various missions like the famous Mangalyaan 1. His research interests include optical polarimetry for remote sensing of Earth and Mars, and greenhouse detection and monitoring with hyperspectral observations and theoretical modeling. Dr. Pandya has been felicitated various times. He was a visiting scientist at NASA Goddard Space Flight Center in 2018. He is a lead author in the prestigious Intergovernmental Panel on Climate Change, the famous IPCC forum. He has been awarded the Young Scientist Merit Award from ISRO's Young Scientist Merit Award and the ISRS PR Pishrothi National Award. He has also been associate fellow of Gujarat Science Academy and has around 96 publications to his credit in the fields of his area of research. Today, Dr. Mehul Pandya will be shining some light on the current scientific activities at ISRO. We all know that through remote sensing of various spheres of Earth, ISRO has contributed a lot to development of India, and we'll be very happy to listen to you, sir, regarding the professional opportunities at ISRO and also the current trends and scientific activities that going on at ISRO. So over to you, sir. A very warm welcome to you, sir. Okay, thank you very much, Dr. Desai, for very nice introduction. Good morning and namaskar to all the panelists, professor, especially Professor Joshipura sir, Dr. Pancholi, Dr. Parikh, Dr. D.K. Patel, Dr. Vishal Joshi, all the panelists, all the IAPT members, and most importantly the participants of the seminar. Can you see my screen? Yes, sir. Yes, sir. Okay, so let's get started. Today I am going to speak on this overview of scientific activities at the Space Applications Center Ahmedabad, that is one of the premier labs of ISRO. Yesterday, we wandered to various, planets, exoplanets, and galaxies through fantastic talks
by Professor Joshi Puraji and Dr. Joshi, you know, and they spoke fantastically well, and it made my job very difficult. You know, when you talk on specific and very converged and very, pointed topic, it's very, luxury. But now today, my job is quite difficult since I'm going to talk about scientific activities which have been done at SAC and ISRO by and large. But what I have done, my idea is to show you some of the, for the benefit of students as well as for faculty, that my idea would be, I would like to take you through fantastic achievement of ISRO through certain beautiful photographs and videos. And I have designed informally these presentation by looking at two aspects that after the lecture, students must learn or be aware of certain new things and latest development of ISRO so that they come to know about the trends, and they also have, I have also listed down some of the career options at the end of my talk. And for that, you need to be present for full of this particular, till the end of this presentation. So I have listed down there are a lot of career options. Yesterday also those kind of questions were asked. So let me begin my presentation with the beautiful, Sanskrit shlok, which says, Om Bhadran Karne Bhishrenuya Madevaha Bhadram Pashyema Kshabirja Jataraha Sthirai Rangai Stushtuva Gonsastanu Bhiravyashe Mahidevahitanjadayuhu. आज ये सुंदर और बहुत ही ऑस्पिशियस डे पे हम आइए बहुत ही सुंदर विज्ञान का ये जो है कुछ चर्चा करते हैं. और व्हाट दे से अथातो ब्रह्म जिज्ञासा, ऑल द यंग माइंड्स दे वुड ऑलवेज लाइक टू नो एंड टू लर्न मेनी ऑफ द थिंग्स एंड दैट इज कॉल्ड व्हेन इन संस्कृत वी कॉल कि हमें ब्रह्म जिज्ञासा है, कुछ क्रिएटर के बारे में कुछ नई चीज जानने के बारे में हमें सीखना है. और when ISRO's name comes, you know, people have fantasy and lot of curiosity, and where you have rocket, you have satellites, you have earth observation, planetary observation, so there are lot many things to learn, lot many things to know. So As yesterday's fantastic talk by Professor Joshi Pura sir, which actually I kept this particular thing in my mind, Joshi Pura sahab, when he said, Yatra Vishwam Bhavati Ek Needam. Professor Pisharuti ka ye unhone ek jo hai quote aur ye Sanskrit ka shlok unhone kal refer kiya tha. Aur he was the person actually who started the Indian remote sensing program and contributed great for earth observation, beginning of the earth observation program of India. And the vigyan kya karta hai, to vigyan ye karta hai ki anek sanshayochheddi parikshartasya darshakam sarvasya lochanam shastra yastra nandhya evasah. हम जो कोई कई चीजें ऐसी हैं जो देख नहीं सकते, ह्यूमन देख नहीं सकता. कल भी जैसे बताया गया था कि विजिबल रेंज में ही 400 से 700 नैनोमीटर में देखता है, बट विज्ञान जो है कई और तरंगों में, कई और रेडिएशन में देख सकता है. और जब आप वो चीजें देखते हो तो आपके कई डाउट्स जो है क्लियर हो जाता है. सो आई स्टार्ट माय लेक्चर व्हिच is actually in three parts. I'm not going to bore you and just will very quickly go through very beautiful journey of ISRO and SAC. And you must know, people who are
in Gujarat, and you know, they don't know about this brief history, so it will be very beneficial to all of us. And then the major topic, scientific activities of SAC ISRO, and I'm not going into much details, but latest trends, latest developments, I will try to show. And lastly, the career opportunities for students. With the back, this Sriharikota, one of the launches, the photograph is taken from some 15 kilometers away. Okay, so let us start this particular thing, where we always like to remember Dr. Vikram Sarabhai, who is a father of Indian space program, and his vision was to harness space technology for national development and as well as doing space science research and planetary exploration. My colleague Darshan Bhai, Darshan Patel, will also be speaking about many of these topics. So let us remember Dr. Sarabhai and start our journey. Basically, many of you know, but for sake of completeness, let me just quickly go through this. Our Indian space program started with a very modest beginning at the Sarabhai's own bungalow in Ahmedabad, at retreat where he started his cosmic research at this bungalow. Then later on, 1947, these activities, when started growing, he established a laboratory at MG Science Institute, and I'm proud to say I was also a student. I did my BSc from this particular institute, and it has got a great place in Indian space program. So this was a fact which all we must know, that space program started with MG Science also. And then in 1952, the physical research laboratory campus, the foundation was laid by Sir C.V. Raman, and this is the mother of physical research laboratory, mother of Indian space program. And then later on, INCOSPAR committee was established, and then experimental satellite communication earth station in 1966, big dish antenna at our campus, Ahmedabad, it is still there, was established. And then on 15th August 1969, Indian Space Research Organization was formally established, what we know as ISRO. So Vikram Sarabhai started this particular journey for a noble cause. And what was the initial background? You know, you must know that by this time, America, Russia, and other countries were actually well ahead of the space race. And we started on these kind of small development where rocket parts were transported through bullock carts or cars, and started with very small rockets, Nike, Apache, or Rohini. They are called a sounding rocket, which sounds. That means it infers some information of the atmosphere. And those are very small rockets. And we started this journey with very small parts, but now it has come to one of the finest space research organization of the world, one of the five best research organizations of the world. So what ISRO has done, that is, we all know in recent times. And let us start. And then the satellite, which is on the top of the rocket, gets separated, and it is being parked at specific location. So there are a lot of components in simple these sequence. So you must know what are those. So let me take through beautiful journey of some of the internal pictures and some of the spaceports pictures.
This is the Sriharikota spaceport. You know, all students and they know this, how it looks like from the space, where you see different structure. And it is being actually located in a specific location. And why it is located there? So many of you know, but these are some of the GK questions. Where, you know, why it is located here? Because it is very near to coast. So in any eventuality, it doesn't hit the urban area. That is a very simple cause for which it has been put or it has been established on the coast. But the most important and scientific cause of being on this latitude, on all any of these latitude, is it is very, very near to equator. And when we go to this launch business, you have to put some of or most of the satellites in a equatorial launching orbits, and you have very great advantage in India. If we are here, it is easy to put it on the equatorial point. Okay, so why I'm just showing, because all these characters will come into the later story. These are the scientific instrument or the payloads or the total satellites. They are here. Darshan Patel has been working, my colleague has been working in building some of these satellites. And these satellites, we make some of these instrument on board these platform. And they are being actually वो एक जैसे मूंगफली का कैप होता है उस तरह से उसको एक कैप में हिट शील्ड में उसको रख लिया जाता है और जब वो हिट शील्ड में रख लिया जाता है और जब लॉन्च पैड पे उसको बंद कर दिया जाता है और लॉन्च पैड जो 40-42 मीटर के स्ट्रक्चर को नीचे से धीरे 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 असेंबल करके ये जाइजेंटिक असेंबली बिल्डिंग होता है उस पे रखा गया होता है, उस पे उसको असेंबल किया जाता है और जब वो पूरा असेंबल हो जाता है आपका सैटेलाइट यहाँ पे सत्यमेव जयते और इंडियन फ्लैग के जो कैप लगी हुई है उसके अंदर है और ये तो पूरा व्हीकल है टू पुट दिस फेलो सैटेलाइट इनटू द ऑर्बिट और ये एक जाइजेंटिक स्ट्रक्चर पे इसको जो है कंक्रीट स्ट्रक्चर जो होता है वो व्हीकल असेंबली बिल्डिंग से उसको ट्रॉली और टो करके बहुत ही कम स्पीड से बाहर लिया जाता है धीरे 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 करके और जो है लॉन्च पैड के तरफ उसकी गति जो शुरू होती है और ये जो है श्रीहरिकोटा का सुंदर हमारा पूरा लॉन्च पैड है और ये जो है लॉन्च पैड की तरफ वो इस तरह से सैटेलाइट को सॉरी रॉकेट और व्हीकल को लाया जाता है और उसको बड़ी यू नो कॉन्शियसली वहां पे रखा जाता है और वहां पे फोटो अपॉर्चुनिटीज आप कई बार देखते होंगे लोग लेते हैं. I think हमारा एक फोटोग्राफ कुछ साल पहले का है कि when you go for certain launch sequence to see एक शाम पहले they allow to take some photographs for ISRO people and उसको जो है वो 6-6.5 किलोमीटर दूर से एक जो है कंट्रोल स्टेशन है, कंट्रोल रूम है, वहां से उसको ऑपरेट किया जाता है और इट इज द फेमस गैलरी वेयर वी हैव सीन इन मेनी ऑफ दूरदर्शन एंड अदर चैनल्स एंड उसको मिमिक किया गया था मिशन मंगल मूवी में भी बहुत ही अलग तरीके से उसको पिक्चराइज किया गया था. सो एनीवे और जब वो एक सीक्वेंस उसकी काउंटडाउन की खत्म होती है वो इग्नाइट होता है और वो अपनी जर्नी पे निकल जाता है. सुंदर फोटोग्राफ्स हैं किसी एक रॉकेट के लॉन्च के. एनीवे व्हाट वी हैव बीन एबल टू अचीव फ्रॉम वेरी स्मॉलर रॉकेट है ना साउंडिंग रॉकेट से आप सबको पता होना चाहिए कि जो है ये छोटे रॉकेट से लेके बड़ा रॉकेट क्योंकि वो छोटा पैसेंजर ले जाना है अभी इसको बहुत ही बड़े पैसेंजर्स ले जाना है तो सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल से लेके एडवांस ऑगमेंटेड सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल जियो स्टेशनरी ऑर्बिट पे रखने के लिए जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल और ये धीरे धीरे करके इसकी साइज जो है वो जाइजेंटिक हो चुकी है और ये जो है 36,000 किलोमीटर तक
कई टन्स का जो है 3 से 4 टन के पेलोड को ये उठा के ले जाने की क्षमता रखते हैं। तो इसरो ने जर्नी वहां से शुरू की, यहां तक लेके आए। सो नाउ अगेन, नाउ कमिंग बैक टू सम ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट एंड फैक्ट्स अबाउट दीज रॉकेट थिंग्स। एंड वी ऑल नो रॉकेट तो एक व्हीकल है किसी सैटेलाइट को, किसी पैसेंजर को किसी एक जगह पे पहुंचाने का, बट उसको पहुंचाने के लिए कई स्टेज, स्टेज 1, स्टेज 2 एंड क्रायो स्टेज होता है, जहां पे सॉलिड अपने फ्यूल, लिक्विड फ्यूल एंड क्रायोजेनिक फ्यूल होते हैं। उसके बीच में इंटर स्टेज, जितने भी वेंटेड इंटर स्टेज होते हैं जो इसको अलग करते हैं ऑटोमेटिकली, और ये अल्टीमेटली हमने जो देखा था हिट शील्ड में रह के ये जाता है। ये जो पूरा सैटेलाइट का जर्नी है, ये पूरे रॉकेट की जर्नी है, वो क्यों इतनी चैलेंजिंग है कि उसका डायमेंशंस देखिएगा, टन्स 400+ टन्स लिफ्ट ऑफ वेट है, लेंथ जो 50 मीटर के आसपास होता है, और उसकी जर्नी जो है 36,000 किलोमीटर पे एक स्पेसिफिक ऑर्बिट में होती है। सो नाउ व्हाई आई शोड ऑल दोज मेजर थिंग्स, बिकॉज अल्टीमेटली इंडियन स्पेस प्रोग्राम को आप रॉकेट, सैटेलाइट्स और साइंटिफिक एक्टिविटीज को देखते हैं, तो ओवरऑल इसरो का अगर देखा जाए, और स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही जानकारी जरूरी है कि इसरो के कई 10 से 12 मेजर सेंटर्स हैं, और दूसरे कई जो है दूसरे भी सेंटर्स अलग अलग प्रकार के हैं। तो मेजर जो सेंटर्स हम जानते हैं, अहमदाबाद में है, त्रिवेंद्रम में है, बैंगलोर में है, हैदराबाद में है, श्रीहरिकोटा में है, और दूसरे कई जो है अलग अलग प्रकार के सेंटर्स हैं। तो और उसमें बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज हैं अलग अलग प्रकार के सब्जेक्ट्स की। तो ये जो जब अब हम अहमदाबाद की बात करते हैं, ये अहमदाबाद 66 में ये जब स्थापित किया गया और 72 में ये एस्केस किया गया, 72 में स्पेस एप्लीकेशन सेंटर में गया। मैं अब जो है स्टोरी जो है अहमदाबाद सेंट्रिक कर रहा हूँ पूरे इसरो से धीरे धीरे। और जब आप देखोगे ये सुंदर कैंपस है स्पेस एप्लीकेशन सेंटर अहमदाबाद का, और ये मेन कैंपस है जो कि 90 एकर्स में है, जिसमें जहां से इंडियन स्पेस प्रोग्राम ने और कम्युनिकेशन, दूरदर्शन और सभी एक्टिविटीज का जहां से जन्म हुआ, वो डेकू भी हमारे इसी कैंपस में स्थापित है। और जो है दूसरे दो भोपाल में कैंपस जो है, भोपाल में ये और दूसरा न्यू भोपाल कैंपस में जो है, और ये दिल्ली अर्थ स्टेशन में भी हमारा कैंपस है। तो ये बहुत ही सुंदर आप देखोगे कि लैंडस्केपिंग और वो है, वो करता क्या है। अब जब हम थोड़ा सा साइंटिफिक एक्टिविटीज में आने की कोशिश करते हैं, स्पेस एप्लीकेशन सेंटर व्हाट डज इट डू, पूरे स्पेस प्रोग्राम में जितने भी सैटेलाइट्स हैं, सैटेलाइट का जो हार्ट पार्ट है, सैटेलाइट क्या ले जाता है, तो सैटेलाइट कोई आंख ले जाता है जो जमीन पे और एटमॉस्फेयर को देखता है फॉर अर्थ ऑब्जर्वेशन और प्लेनेटरी ऑब्जर्वेशन, या कम्युनिकेशन करता है आपके ट्रांसपोंडर्स के थ्रू, जो आप एंटेना और घर बैठ के आराम से टीवी देखते हो, ब्रॉडकास्ट देखते हो, डीटीएच का मजा लेते हो, या नेविगेशनल अपनी एक्टिविटीज करते हो, उसके लिए कम्युनिकेशन नेविगेशन के जो सेंसर्स या ट्रांसपोंडर्स हैं वो हमारे यहाँ अहमदाबाद स्पेस एप्लीकेशन सेंटर में बनते हैं। तो एक तो हार्डवेयर पार्ट हो गया, और दूसरा जो है उसकी कई साइंटिफिक एप्लीकेशंस हैं, स्टार्टिंग फ्रॉम एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट टू जियो साइंस, एटमोस्फेरिक, ओशन, फिशरीज, अर्बन प्लानिंग एंड मैनी मोर। एंड साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट जो एस्ट्रोनॉमी, एस्ट्रोफिजिक्स या प्लेनेटरी ऑब्जर्वेशंस के लिए भी जो किया जाता है, बनाए जाते हैं, वो भी हमारे यहाँ बनते हैं। अगर लेबोरेटरी के अंदर जाके देखे कि जो हार्नेस है और जो डिटेल्ड इलेक्ट्रॉनिक्स, ऑप्टिक्स, मैकेनिकल, वो जो स्ट्रक्चर बनाया जाता है, जो स्पेस क्वालिफाइड है, वो जो 90 भास्करा डेज से लेके, भास्करा जो पहले सैटेलाइट से लेके
चंद्रयान टू, पंचोली साहब जैसे बता रहे थे, चंद्रयान टू और जितने भी सैटेलाइट बने हैं उसमें जो सेंसर्स और पेलोड्स गए हैं वो सभी अहमदाबाद की लैब में बने हुए हैं। अलग अलग प्रकार के इंस्ट्रूमेंट्स यहाँ पे बनाए जाते हैं। वो इंस्ट्रूमेंट जाके क्या करता है, आपके लिए एक आंख बनता है अर्थ ऑब्जर्वेशन के लिए, जो कि फैंटास्टिक पिक्चर्स देता है अलग अलग लैंडफॉर्म्स के या प्लैनेटरी ऑब्जर्वेशंस को वो आपके सामने लाके रख देता है। और इसके जो इंस्ट्रूमेंट्स, उसके साइंटिफिक जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो हमारे यहाँ बनते हैं। तो जैसे मैंने बताया, ये साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट और सेंसर जिसको बोलते हैं पेलोड वे में हमारे यहाँ बनते हैं। वो सैटेलाइट के अंदर होता रखा जाता है, उसको लॉन्च किया जाता है स्पेस में, स्पेस से डेटा दिया जाता है और डेटा से डेटा का प्रोडक्ट जनरेशन किया जाता है। उन डेटा को इस सैटेलाइट डेटा जो कि आप गूगल और उसमें तो अभी आम देखते हो, बट देखना एक बात हो गई, उसको अलग अलग प्रकार के अल्गोरिदम्स और मॉडलिंग से एक मीनिंगफुल नंबर्स में कन्वर्ट किया जाता है और अल्टीमेटली वो एप्लीकेशंस भी, यहाँ साइंटिफिक एप्लीकेशंस भी डेवलप होती है। तो ये पूरा जो जर्नी है वो भी स्पेस एप्लीकेशन सेंटर में होता है। और वो क्या क्या बनाता है, क्या क्या रहता है, तो सबको पता है, मैं इसलिए ज्यादा डिटेल में नहीं जाता हूँ। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम के अलग अलग वेवलेंथ रीजन्स जो कि ऑप्टिकल से लेके शॉर्टवेव, इंफ्रारेड से थर्मल से लेके आगे माइक्रोवेव और जो है यहाँ पे यूवी वगैरह में भी, और सिंथेटिक अपर्चर रडार वगैरह भी बनाया जाता है अलग अलग कामों के लिए। मैं इसमें ज्यादा डिटेल में नहीं जाता, बट बच्चों के लिए, स्टूडेंट के लिए, जीके के लिए ये स्लाइड बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। आप जब पढ़ रहे हो, आपके टीचर्स जब पढ़ाते हैं, हम भी पढ़ते थे, हम कई चीजें उसको लाइटली लेते थे। कल जब जोशीपुरा साहब ने एक बताया था प्लैंक लॉ के बारे में, जब सन का रेडिएशन का कर्व दिखाया जाता है, प्लैंक्स लॉ, वो कुछ नहीं ये है, और वो पूरे थर्मल रिमोट सेंसिंग का बेसिस होता है। सो क्वांटम फिजिक्स पढ़ना, समझ रहे हैं, ब्लैक बॉडी रेडिएशन लॉज पढ़ना, तो जब आप पढ़ते उसका डायरेक्ट जो यूज जो है थर्मल सेंसिंग में, सैटेलाइट रिमोट सेंसिंग में होता है। रिफ्लेक्टिव रीजन, जहां फ्रेनल इक्वेशन से लेके मैक्सवेल इक्वेशन से लेके दूसरे कुछ जब होते हैं लॉज, उसको जब आप समझते हो, रिफ्लेक्टिव इंडेक्स की प्रॉपर्टीज को समझते हो, तो रिफ्लेक्टिव रीजन जो ऑप्टिकल, जो हमारी आंख और थोड़ा सा उसके आसपास का रीजन है, वो रिफ्लेक्टिव रीजन से भी समझा जाता है। या जो कि रडार प्रॉपर्टीज जो कि रफनेस और मॉइस्चर से गवर्न होती है, वो रडार के इक्वेशन को जब आप समझते हो तो दिन रात का रडार का भी सैटेलाइट से उपयोग होता है। तो आप ये सभी जो स्टूडेंट्स हैं वो याद रखे कि हम जब पढ़ते हैं, टीचर्स जब पढ़ाते हैं, वो किसी समय पे अगर आपने सही समझा है तो दैट आर वेरी वेरी, दोस थिंग्स आर वेरी वेरी यूजफुल व्हेन वी गो फॉर एप्लीकेशंस। ये कई प्रकार के सेंसर्स जो अलग अलग रीजन में काम करते हैं, वन ऑफ द बेस्ट इन द वर्ल्ड वो इसरो में स्पेस एप्लीकेशंस सेंटर में बनाए गए। मैं फोटोग्राफ्स आपको दिखाऊंगा, वो इनसेट पे भी हो सकते हैं। दर्शन भाई ने इसमें खूब काम किया है, इनसेट 3D 3DR जो अभी चल रहे हैं, जहां से आप वेदर और साइक्लोन देखते हो। और अल्टीमेटली इतने सारे जब सेंसर्स हमारी आंख बनते हैं, वो सेंसर्स का अलग अलग प्रकार का स्पेशल रिजोल्यूशन होता है। वो बड़े रीजन में देखता है तो थोड़ा कोर्स देखता है, तो 1 किलोमीटर स्पेशल रिजोल्यूशन उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स है। वहां से स्टार्ट करके हमारे पास सब मीटर ऑब्जर्वेशनल कैपेबिलिटी कार्टोसेट जो हमारा एक सैटेलाइट है उसके माध्यम से हमें मिलता है, जो कि कई हाई रिजोल्यूशन अर्बन प्लानिंग और दूसरे कई एप्लीकेशंस में यूज होते हैं। तो आप समझ सकते हो, ये अलग अलग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को जब सैटेलाइट से देखा जाता है, अलग अलग स्केल पे देखा जाता है, तो उसका कई प्रकार का जो है उपयोग होता है।
और ये वो उपयोग होता है जस्ट किसी बच्चे को भी ये जब डेटा आप दिखा देते हो तो वो समझ जाता है कि सैटेलाइट से आया हुआ डेटा है, ये स्नो है, डेजर्ट है, क्रॉप और फॉरेस्ट होता है, वाटर है, और दिस इज गुजरात, अहमदाबाद, कांकरिया और सम ऑफ द पावर प्लांट्स। तो ये इंटरप्रिटेशन की भी गेम बहुत इजी है। सैटेलाइट रूटीन में आपको इस तरह का डेटा बना के देता है और वो डेटा जब आप देखते हो देखते ही बनता है कि जैसे ये ग्लोब एक कैप्चर है, पूरा एटमॉस्फेरिक ब्यूटीफुल, आपको हेजी ब्लैंकेट दिखेगा, सुंदर क्लाउड्स की स्ट्रिक्स दिखती है, डेजर्ट दिखता है। तो ये पूरा आप समझ सकते हो जब इसको आप साइंटिफिक उपयोग एटमॉस्फेरिक साइंसेस, लैंड प्रोसेस साइंसेस सब में समझने की कोशिश करते हो। कैसे करते हो वो भी मैं क्विकली दिखाऊंगा। ये सभी का बहुत ही सुंदर उपयोग होता है अर्थ ऑब्जर्वेशनल डेटा सेट से। क्यों वो जरूरी है? क्योंकि हार्श से हार्श जो अर्थ टेरेन है, एंटार्क्टिका, सहारा, उस जगह पे रूटीन में हम सैटेलाइट डेटा का उपयोग करते हैं और वहां की प्रोसेसेस, वहां जो चेंज हो रहे हैं उसको सिस्टमेटिकली आप लैब में बैठ के समझ सकते हो। तो आप समझ सकते हो कि कितना वो इम्पोर्टेंट है। वॉल्केने को देखना है, साइक्लोन को देखना है, सैटेलाइट के सिवा आपके पास कोई उपयोग नहीं है। डिटेल देखना है, एक एक आप देख सकते हो डिटेल्स। अगर ये सुंदर फोटोग्राफ्स हैं कई अलग अलग प्रकार के, सो मैं जस्ट आपको एक यू कैन अप्रिशिएट एग्रीकल्चरल लैंड्स कितना सुंदर है। तो किसी को जब हम बायोस्फेरिक रिसर्च करते हैं, एग्रीकल्चरल एप्लीकेशंस करते हैं तो इसको यूज करते हैं। आप देख सकते हो कि कितना क्लैरिटी से सिटी एरिया दिख रहा है, बिल्डिंग्स दिख रहे हैं, उसके शेडोज दिख रहे हैं। इससे आप कई लोग, मैं बच्चों को ये बताना चाहता हूँ, कई प्रकार की मेथड्स अगर आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मशीन लर्निंग वगैरह का उपयोग जब कर सकते हो तो इससे बिल्डिंग फुटप्रिंट, बिल्डिंग हाइट, 3D पिक्चर, सभी प्रकार की एप्लीकेशंस को आप जन्म दे सकते हो, यूज कर सकते हो। बहुत ही सुंदर फोटोग्राफ, वन ऑफ माई फेवरेट्स ऑस्ट्रेलिया का। आप डिटेलिंग देखिए, ये बाय एंड लार्ज सभी इंडियन अर्थ ऑब्जर्वेशन के हमारे सैटेलाइट्स के लिए हुए फोटोग्राफ्स हैं, बुर्ज खलीफा। सो मैं ये आपको जस्ट दिखाना चाहता था कि अर्थ ऑब्जर्वेशन से सैटेलाइट क्या दिखता है। अब थोड़ा सा इसके फिर से एक थोड़ा सा साइंस पे आते हैं। रिमोट सेंसिंग का मतलब होता है एक सैटेलाइट पे सेंसर है जो कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को सेंस करता है। वो सेंस करके एक, कल भी जैसे डॉक्टर जोशी बता रहे थे, उसमें एक ट्रांसड्यूसर होता है, वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को कैप्चर करता है। उस कैप्चर्ड रेडिएशन को इलेक्ट्रॉनिक से सिग्नल में कन्वर्ट किया जाता है, डिजिटाइज किया जाता है और डेटा जो है ग्राउंड पे भेजा जाता है। सैटेलाइट के अंदर का सेंसर क्या करता है, विद दी जब वो पोलर ऑर्बिटिंग में जब सैटेलाइट घूम रहा है पूरा और पूरी अर्थ को धीरे धीरे सिस्टमेटिकली पोल टू पोल घूमने में वो समझ रहा है, उड़ रहा है, और तो उसके अंदर बैठा हुआ जो सेंसर है वो सिस्टमेटिकली ग्राउंड को इस तरह से स्कैन करता रहता है और ये स्कैन किया हुआ जो डेटा है वो अल्टीमेटली आपके पास जो है एक इमेज बन के आता है। ये पूरी प्रोसेस जो है उसको रिमोट सेंसिंग बोलते हैं कि विदाउट टचिंग एनी ऑब्जेक्ट यू गैदर इंफॉर्मेशन अबाउट दैट पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट। और ये जो है ये प्रोसेस रिमोट सेंसिंग की अर्थ ऑब्जर्वेशन, प्लैनेटरी ऑब्जर्वेशन या किसी भी रिमोट सेंसिंग का जितने भी एप्लीकेशन है उसका ये बेसिस है। ठीक है, ये मैं डिटेल में अब नहीं जाना चाहूंगा। आई विल सिंपली skip this particular slide. Here मैं समझा चुका, so I'm not going into detail कि ये, और ये ultimately जो satellite data आया वो agriculture, forestry, snow, जो cryosphere, urban, ocean, weather, climate कई जगह पे उपयोग होता है। तो ये तो बात हो गई सभी normal उपयोग की। मैं थोड़े से बहुत ही quickly latest जो था, दर्शन भाई भी दिखाने वाले,
होंगे, बट मैं बहुत ही क्विकली एक साइंटिफिक इसकी एक जर्नी जो अभी हमने ताउते को 17-18 मई पे जब देखा, जोशीपुरा साहब ने बोला था कि खास बच्चों के साथ आप लोग ये भी शेयर करिए, तो कैसे इसको देखा गया? तो ये तो ऑब्वियस था कि सैटेलाइट के माध्यम से ही कोई भी साइक्लोन किसी जगह बन रहा है और कब बनेगा, कैसे, कहां, किस जगह पे वो असर करेगा, वो सैटेलाइट के बिना वो पॉसिबल ही नहीं था। तो सैटेलाइट के ये जो सुंदर जो पिक्चर्स थे वो आपको उसके लैंडफॉल कब होगा, कैसे होगा, और ये पूरे ट्रैक को प्रिडिक्ट किया जाता है, टाइम आपको बताया जाता है, गवर्नमेंट उस पे रिएक्ट करती है और नुकसान जो है जान माल का कम से कम किया जाता है। और पूरे ट्रैक को आपने देखा होगा, मीटियोरोलॉजी डिपार्टमेंट बाहर इसको देती है, बट बेसिकली उसके पीछे सैटेलाइट ऑब्जर्वेशन और इसरो का बहुत बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है इन सभी चीजों को बताने में। किस तरह से वहां पे विंड्स चलेंगी, किस तरह से पानी के जो हाइट है समुन्दर की वो कैसे हाइट भी बढ़ेगी, उस सभी प्रकार के ऑब्जर्वेशन और मॉडलिंग जो किया जाता है हमारे यहाँ, और वो जो है प्रिडिक्शंस चारों ओर जहां जहां जरूरी है उन सिस्टम से दिया जाता है। और उसी के बेस पे मीटियोलॉजी डिपार्टमेंट ने बताया था कि सौराष्ट्र का जो कोस्ट के ये डिस्ट्रिक्ट्स हैं सबसे ज्यादा वनरेबल है, उसके बाद ये वनरेबल है, उसके बाद ये वनरेबल है, उस तरह के प्रिडिक्शंस भी किए जाते हैं। और अल्टीमेटली मैं जस्ट मुझे जो अच्छा लगा कि इतना जबरदस्त साइक्लोन आने के बावजूद भी जहां पे 160, 170, 180 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से भी हवा चली, जहां पे पूरे पोल्स भी बैंड हो जाते हैं, ऐसी जगहों पे हमारा जो आइडिया है स्पेस टेक्नोलॉजी की वजह से डेथ टॉल जो है, एटलीस्ट जो समझते हैं जानते हैं उसको जब आप प्रिडिक्ट करके देते हो तो डेथ टोल काफी कम है। 99 में जब उड़ीसा में साइक्लोन आया तो 10,000 लोगों की मौत हुई थी, इसी प्रकार का जब साइक्लोन आया था, अब आप समझ सकते हो कि काफी उसमें रिडक्शन हुआ है बिकॉज ऑफ द स्पेस एप्लीकेशन। अब मैं बहुत क्विकली थोड़ा सब्जेक्ट चेंज करके बच्चों को बहुत इंटरेस्टिंग लगे और हमारे स्टूडेंट्स ने जहां काम किया वो दिखाना चाहता हूं कि 2019 तक दिल्ली ऐसा दिखता था और लॉकडाउन में जो है दिल्ली जो है बहुत ही क्लीन दिखता है, ऐसे कई हमने फोटोग्राफ्स देखे, समझ रहे हैं, पूरा सोशल मीडिया भरा हुआ था कि किस तरह से एयर क्वालिटी दिल्ली में पहले थी बाद में इंप्रूव हुई, किस तरह से बॉम्बे इतना क्लीन दिख रहा था, ये दिन में है बॉम्बे, ये रात में बॉम्बे जहां दूर दूर तक आप जो है ऑब्जेक्ट को देख सकते हो। तो ये तो बात हुई जनरिक कि जलंधर से धौलाधर माउंटेन जो 200-250 किलोमीटर दूर है वो दिखने लगा, पानी के अंदर का जो है पत्थर दिखने लगे, बड़ौदा से जूना अपना पावागढ़ दिखने लगा, बट साइंटिफिक क्या लोग देखते हैं? तो साइंटिफिक ये था कि जैसे लॉकडाउन हुआ, एक्टिविटीज खत्म हो गई, ट्रैफिक बंद हो गया, कमर्शियल एक्टिविटीज बंद हो गई, इंडस्ट्रियल वर्क बंद हो गया, तो जितना भी पंपिंग ऑफ पॉल्यूटेंट्स था इन टर्म्स ऑफ एरोसोल्स, इन टर्म्स ऑफ ग्रीन हाउस गैसेस, इन टर्म्स ऑफ वेरियस काइंड ऑफ पॉल्यूटेंट्स, वो जो है कम हो गया। वो कम हो गया तो सैटेलाइट ने क्या कमाल का ये ऑब्जर्वेशन किया है जो हमने काम किया है पास्ट में, थोड़ा सा जस्ट मैं शेयर करूंगा बच्चों को, आप समझ सकते हो कि आज लेटेस्ट क्या चीजें सैटेलाइट देख सकता है। ये इंडिया का मैप है और उस पे हमने नाइट्रोजन डाइऑक्साइड एमिशन को रिट्रीव करके जो प्रोडक्ट्स हैं उसको यहाँ पे 3D व्यू में कन्वर्ट करके आपके सामने रखा है। क्या दिख रहा है आपको उसमें? आपको दिख रहा है ये नॉर्मल ईयर जो है वहां पे सिटीज जितने भी है वो सिटीज में बहुत ज्यादा पॉल्यूशन है, दिल्ली, अहमदाबाद, हैदराबाद, चेन्नई, कोलकाता, जहां पे बहुत ज्यादा लोग रहते हैं इंडो गैंजेटिक प्लेन में, वहां पे भी काफी आपको पॉल्यूशन दिख रहा है। और उससे भी बड़ा जो पॉल्यूशन है ये
कोन्स जो है वो कोन्स कुछ नहीं है बट वो पावर प्लांट्स जहां पे कंबशन चलता रहता है पावर प्लांट से जो एमिट होता है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड उसको सैटेलाइट इस तरह से मॉनिटर करता है। इसमें बहुत ही सुंदर स्पेक्ट्रोस्कोपी और फिजिक्स का नॉलेज जाता है, मैं नेक्स्ट स्लाइड में आपसे दिखाऊंगा। बट आप देखिए कैसे चित्र बदल जाता है व्हेन कोरोना का डर है कोई बात नहीं, लॉकडाउन हो गया कोई बात नहीं, बट वातावरण में क्या बदलाव आता है, वातावरण में जो बदलाव आता है वो ग्राउंड पे बैठ के आप होलिस्टिक व्यू नहीं देख सकते। यू हैव टू गो टू सर्टन हाइट 600-700 किलोमीटर से जब उसको देखा गया तो जितना भी बजिंग और बहुत ज्यादा जो पॉल्यूटेड रीजन्स थे उसका नाइट्रोजन डाइऑक्साइड पूरा जो है ग्राउंड पे बैठ गया, कुछ नहीं दिख रहा है, बहुत ही सुंदर ब्लू कलर में वो कन्वर्ट हो गया है। That means NO2 pollution has reduced significantly during the lockdown period. और चल तो भी पावर प्लांट आप देखोगे मस्ती से चल रहे हैं, वो तो ऑब्वियसली क्योंकि हम सबको इलेक्ट्रिसिटी चाहिए तो पावर प्लांट चलते रहे और ये जो है पूरा नाइट्रोजन डाइऑक्साइड कम हो गया और वातावरण काफी क्लीन हो गया था। इतना क्लीन हुआ कि अगर हमने उसको सिस्टमेटिकली 2019 के नाइट्रोजन डाइऑक्साइड लेवल को देखे लॉकडाउन 1, 2, 3, 4 और 2020 के टाइम फ्रेम को देखे तो आप देखोगे 2020 में सिस्टमेटिकली इंडिया पे वो काफी जो है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड कॉन्सेंट्रेशन कम रहा। ये सब कई मैथमेटिकल मॉडलिंग और ये आप अगर स्टूडेंट्स हैं बड़ा ध्यान से देखें, बड़ी मेहनत से हमने इस स्लाइड को बनाया आपके समझ के लिए। जो आपने देखा ग्रीन हाउस गैस वो कैसे दिखता है, तो ट्रोपो में ईसा का सेंसर है जो कि पोलर ऑर्बिट में घूमता है, बहुत ही वर्ल्ड क्लास वन ऑफ द बेस्ट ट्रोपोस्फेरिक मॉनिटरिंग इंस्ट्रूमेंट है, वर्ल्ड क्लास, उसमें ऑप्टिक्स एंड इलेक्ट्रॉनिक्स लगा हुआ है, उसमें इमेजिंग स्पेक्ट्रोमीटर है, वो पूरे ग्लोब को धीरे धीरे गोल घूम के जैसे हम इस पिक्चर में दिखा रहे हैं पूरे ग्लोब को सिस्टमेटिकली स्कैन करता है। स्कैन कहाँ करता है, अल्ट्रावायलेट विजिबल नियर इंफ्रारेड शॉर्टवेव इंफ्रारेड, और वो लाइट को एक नैनोमीटर से भी छोटी लाइट में काट के देखता है, रिफ्लेक्टेड लाइट इन विथ वेरी वेरी हाई स्पेक्ट्रल रिजोल्यूशन। हम बच्चे थे क्लास 7 या 8 में तब से ये पढ़ रहे हैं, इसका कितना सुंदर प्रयोग है। ये क्या करता है, जब ये सैटेलाइट ऊपर रहता है और रिफ्लेक्टेड रेडिएशन को देखने की कोशिश करता है, बीच में कोई एक प्रकार का गैस आ जाता है, वो गैस इस पास होके स्लिट से किसी एक स्पेक्ट्रोमीटर से जब स्प्लिट होके वो आप किसी स्क्रीन पे किसी डिटेक्टर पे किसी एलिमेंट पे जब उसको कैप्चर कर लेते हो और वो कैप्चर उसने कर लिया, लाइन स्पेक्ट्रम कैप्चर कर लिया, वो लाइन स्पेक्ट्रम कैसा होता है, कल भी डॉक्टर विशाल जोशी ने किसी और कंटेक्स्ट में बताने की कोशिश की थी, मैं यहाँ पे उसी चीज को बताने की कोशिश कर रहा हूँ। ये गैस जो है कुछ स्पेक्ट्रम के लाइन को खा गया विच इज कॉल्ड एब्जॉर्प्शन ऑफ सर्टन वेवलेंथ एट सर्टन स्पेसिफिक वेवलेंथ रीजन विच इज नथिंग बट ए सिग्नेचर ऑफ ए स्पेसिफिक गैस। एंड वंस यू कम टू नो दैट एज ए फंक्शन ऑफ वेवलेंथ है कौन सा वेवलेंथ कब एब्जॉर्प्शन कौन सा गैस कर लेता है, तो आप आइडेंटिफाई कर लेते हो इस गैस ने ये वेवलेंथ रीजन को जो है एब्जॉर्ब कर लिया होगा। अब आपने गैस को तो डिटेक्ट कर लिया, कैसे इसको आप रिट्रीव करते हो, मैथमेटिकल मॉडलिंग से चलाते हो, तो आप मैथमेटिकल स्पेक्ट्रोस्कोपिक बेस मॉडल से कंप्यूट करते हो कि कार्बन डाइऑक्साइड हमने डिटेक्ट तो किया, बहुत ही कम कार्बन डाइऑक्साइड होगा तो ब्लू कर्व कंप्यूट होता है मैथमेटिक्स से उसके ट्रांसमिटेंस में, और ज्यादा होता है तो रेड से होता है। ये मैथमेटिकल जब फॉर्मूला और आप सॉरी इन्वर्जन करते हो, उस इन्वर्जन से गैस कितना होगा एटमॉस्फेयर में इसको समझने की कोशिश की जाती, इसमें मैथमेटिक्स और फिजिक्स का सुंदर प्रयोग किया जाता है। ये तो मैं पूरी स्टोरी में बच्चों के लिए खास लेके आया, इतना ये सुंदर अनुभव है, इतना सुंदर ये एक्सपीरियंस रहता है। तो मैं आपको और एक चीज शेयर करता हूँ, ये अहमदाबाद पे
हमने इसरो और नासा ने मिलके फ्लाइट की थी। ये अहमदाबाद का रीजन है, ये वासणा बैरेज और वो रीजन है, ये वेस्टर्न अहमदाबाद है, ये ईस्टर्न अहमदाबाद है, और यहाँ पे ये अगर बैरेज देखे शास्त्री ब्रिज और पिराना वाला रीजन है। ये नॉर्मली 4 किलोमीटर के ऊपर से ये दिख रहा है। हमने जब उसमें मैथमेटिकल मॉडलिंग लगाया और स्पेक्ट्रोस्कोपी के मॉडल लगाया तो क्या होता है आप जरा देखिए। दिस वाज द वन ऑफ द बेस्ट एग्जांपल्स एंड वेरी ग्रेट यू नो कंसीडर्ड टू बी ए गुड मैथमेटिकल इन्वर्जन। अलग अलग टेक्निक से ये आपको कुछ प्लूम्स दिखने लगी है इस जगह से, और ये प्लूम तो इतनी ज्यादा है कि कांकरिया लेक तक 4.5 किलोमीटर तक दूर चली जाती है। हमने उसको समझा ये कुछ नहीं मीथेन की प्लूम है और वो नॉर्मल इमेज में नहीं दिख रही है। और ये जो पिराना का ग्रेट माउंट पिराना था अहमदाबाद में अब थोड़ा सा उसको कम भी किया जा रहा है, बट अगर देखे तो उसी जगह से पूरा जो है मीथेन, क्योंकि वहां जो है बैक्टीरियल एक्टिविटी ऐसी थी कि जबरदस्त मीथेन वहां से निकलता है। तो ये पावर है, साइंटिफिक पावर है, सैटेलाइट डेटा से, एयरबॉर्न डेटा से, रिमोट सेंसिंग और जो है स्पेक्ट्रोस्कोपी के मैथमेटिकल मॉडलिंग से। तो मैं अर्थ ऑब्जर्वेशन का कुछ आपको जब एग्जांपल दिखा दिया तो अब मैं क्विकली लास्ट फेज में कुछ प्लेनेटरी ऑब्जर्वेशन की भी थोड़ी सी आपको जानकारी दूं। कई चीजें आप जानते हो बट जो नहीं जानते हो वो भी थोड़ा सा दिखाने की कोशिश करूंगा कि मार्स मिशन, जिसको हम मंगलयान बोलते हैं, बहुत ही कोवेटेड, बहुत ही फेमस मिशन रहा। उसमें 5 साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट रखे गए थे, उसमें से 3 जो इंस्ट्रूमेंट थे वो अहमदाबाद में बने, और उसके एक वन ऑफ द इंस्ट्रूमेंट टीम और उसके साइंटिफिक टीम का मैं मेंबर था। और ये जब मिशन गया, जैसे आप जानते हो कि पहले अर्थ का चक्कर लगाया और फिर अर्थ के मार्स ट्रांसफर ऑर्बिट में वो चला गया ट्रेजेक्टरी में। 9 महीने उसने जर्नी की, मार्स को कैप्चर किया, मार्स के आसपास वो फिर कैप्चर करके उसने अपनी जर्नी जो है जारी रखी, अभी भी चल रहा है। बहुत ही ज्यादा चैलेंजिंग था, पीछे में एक दो स्लाइड में उसको कुछ इंटरेस्टिंग भी उसके एग्जांपल्स दिखाऊंगा। जब वो अर्थ को छोड़ रहा था तब अर्थ का उसने टाटा बाय बाय करते हुए एक पिक्चर हमें भेजा था शुरुआत में। ये पिक्चर खाली देखने के लिए नहीं था बट वो कैलिब्रेशन और इंस्ट्रूमेंट चेकिंग के लिए उपयोग होता है। और ये फर्स्ट पिक्चर था जबकि प्रधानमंत्री जी जब वहां पे हमारे बेंगलोर सेंटर में सितंबर के 24 तारीख को जब हाजिर थे तो पहले दिन का ये फोटोग्राफ है। उसने क्या किया था तो जस्ट कुछ उसमें मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। ये पहला जो ग्लोबल पिक्चर है मार्स का वो जो है डिस्क का वो आपके सामने है। बाई चांस में था, हमने ही डेटा प्रोसेस किया, ये फर्स्ट पिक्चर जो है ग्लोब का वहां पे रखा गया। कल कोई पूछ रहा था एस्ट्रोनॉमी एस्ट्रोलॉजी, तो लोग कहते हैं मंगल जो है कई लोगों को तकलीफ करता है, कई लोगों को नड़ता है, तो उसके लिए भी शायद साइंटिफिक क्वेस्ट के लिए भी शायद हमें काफी उसको जानने की जरूरत है। तो उसके ज्यादा डिटेल में मैं अभी नहीं जा रहा हूं बट ये जब पिक्चर लिया जाता है नॉर्मल डेज में और पूरा जो है डस्ट से वो जो है घिर जाता है एंगल्फ्ड इन कुछ। मैं बहुत सुंदर पिक्चर आपको दिखाना चाहता हूँ वैलीज मरीनरीज का लार्जेस्ट वन ऑफ द लार्जेस्ट मार्शियन कैनियन है जो मार्स मिशन से लिया गया है। आप देखिए कितने सुंदर लैंडफॉर्म्स हैं। या ये जो है आर्सिया मॉन्स पे जहां पे आपको क्रेटर टाइप का कुछ खड्डा टाइप दिख रहा है, कुछ जो क्लाउड्स या डस्ट कुछ निकल रहा है उससे, और फिर चश्मा टेरेन बहुत ही सुंदर टेरेन को इसने कैप्चर किया। या ये अगर आप देखे कि ये पूरा क्रेटर जो है हाइजिंस क्रेटर उसका 3D भी बनाया जा सकता है, बनाया गया है। तो इस तरह से देखा गया, नई चीज कई की गई। मैं बहुत ही इंटरेस्टिंग 2 चीज बताऊंगा कि मार्स के भी अपने मून्स हैं फोबोस एंड डाइमोस।
उसको भी मार्स मिशन ने कैसे कैप्चर किया। कल मैं इसलिए दिखा रहा हूं, ये मैंने थोड़ा सा फॉर्मेट चेंज किया, कल जोशी जी जो बता रहे थे, ये जब आप सैटेलाइट से देखने की कोशिश करते हो मार्स से, बाय चांस ये फोबोस सैटेलाइट और मार्स के बीच से जब थोड़ा सा पास हुआ तब आप ये फोबोस को कैप्चर करते हो, उसके फिर हम डायमेंशंस और उसकी प्रॉपर्टीज और उसको किसी तरह से साइंटिस्ट दूसरी तरह से प्रोसेस करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। तो फोबोस को देखा गया, बट दूसरा भाई जो उसका है डायमोस, उसको तो पकड़ना बहुत बहुत मुश्किल था, बट दैट हैज ऑल्सो बीन कैप्चर्ड थ्रू मार्स मिशन। और वो जो आलू बटाका जे होय छे, आलू टाइप की एक उसकी छवि जो थी वो उसने हमें कैप्चर करने दी। तो मैं थोड़ा इंटरेस्टिंग ही आपसे कैप्चर दिखा रहा हूं। अब जो मैं लास्ट स्टेज में आते आते कुछ ये बताना चाहता था कि जब सैटेलाइट अर्थ ऑर्बिट से निकलता है और स्लिंग शॉट लेता है, एक दो तीन चार पांच छह, ये क्यों लेता है? क्योंकि जैसे आप गुजराती में जब गोफण कहिए थे, जैसे आप घुमाते हो किसी भी ऑब्जेक्ट को और उसकी जो इलिप्टिकल ऑर्बिट है वो जो है एक इलोंगेटेड पाथ में आप बनाते हो, और यहाँ पे मोटर्स को फायर किया जाता है जब बिल्कुल अर्थ के पास आता है और वो अपनी ऑर्बिट को रेस करते हैं। बहुत इंटरेस्टिंग ये पूरी सीक्वेंसेस होती है, वो लॉन्च के जितना वो रहता है, हम सभी में ज्यादातर में वहां पे हाजिर थे, दिन रात लोग काम करते हैं वहां पे 24 आवर्स। उसमें एक आध फेल हुआ तो फिर अगले बार भी किया जाता है। सबसे इंटरेस्टिंग बात जो मैं कहना चाहता था कि जब वो अर्थ की ऑर्बिट को एक स्पेसिफिक लोकेशन में, ये अर्थ ऑर्बिट में आके छोड़ता है और वो 9 मंथ्स की जर्नी करता है, और 9 मंथ की जर्नी में उसके सभी इलेक्ट्रॉनिक्स, ज्यादातर जो इंस्ट्रूमेंटेशन है वो सब कुछ बंद कर दिया जाता है। 9 महीने तक वो अपनी जर्नी है जो करोड़ों किलोमीटर की है, वो एक स्पेसिफिक ऑर्बिट में, स्पेसिफिक ट्रेजेक्टरी में जाता है। वो ऐसी जगह पे जाता है जहां पे मून मार्स उसको पास में मिलने वाला है। 9 महीने तक यहाँ जाता है, 9 महीने के पहले जब पहुंचने वाला होता है, कई हमारी कार्स जो होती है, स्कूटर होता है, 9 महीने खड़े खड़े खराब हो जाता है। तो 9 महीने के बाद इंस्ट्रूमेंट्स को चेक किया गया, इंस्ट्रूमेंट्स को बिल्कुल उसकी हेल्थ को समझा गया, और फिर जो है मार्शियन ऑर्बिट में उसको कैप्चर करने की कोशिश की गई। ये मार्शियन ऑर्बिट की कैप्चर करने की कोशिश से क्या होता है, आइधर ये मार्स के सरफेस पे डंप हो जाएगा अगर ज्यादा उसकी वेलोसिटी आ गई, या अगर नहीं कर पाया तो वो स्पेस में चला जाता है। इंडिया वॉज द फर्स्ट कंट्री टू कैप्चर मार्स ऑर्बिट एट इट्स फर्स्ट फ्लाइट। सो ये बहुत ही बड़ा हमारा सौभाग्य था कि वो हुआ। ये प्रधानमंत्री जी उस दिन वहां थे, हर एक व्यक्ति को वहां मिले, और वो नेशनल जो है प्राइड का मोमेंट था, टाइम मैगजीन और हर जगह पे आया, हम सब जानते हैं। 2000 की नोट पे भी उसको स्थान दिया गया इस मंगलयान को। और जब वो गया और वहां पे डीप स्पेस नेटवर्क के 32 मीटर एंटेना, जबरदस्त एक इंजीनियरिंग मार्वल है जो कि डीप स्पेस में इनसे करता है, और इसके वन ऑफ टू ऑफ द साइंटिफिक पीआईस के साथ हम वहां पे काफी साइंटिफिक और इंजीनियरिंग चीजें सीखे, काम किया। तो मंगलयान की एक बात हो गई, उसने काफी हमें डेटा दिया, अभी भी दे रहा है, कई चीजें एनालिसिस उससे हमें नई चीजें पता चली, डिस्कवरी ऑफ वाटर मॉलिक्यूल ऑन द मून, वो भी एक बहुत बड़ा जो हमारा प्लेनेटरी मिशन जो कि चंद्रयान के द्वारा हमने किया था, वो एक बहुत बड़ा इसरो के ही इसी मिशन से एक साबित हुआ कि वाटर मॉलिक्यूल इज प्रेजेंट ऑन द मून। और रिसेंट एक डिस्कवरी है कि उसका जो पोलर रीजन है
वो रस्ट हो रहा है, किसी तरह के हेमेटाइट का प्रेजेंस हो रहा है, और वो प्रेजेंस जो है वो बहुत ही पजल्ड है, क्योंकि ऑक्सीजन की प्रेजेंस ना होने, वाटर की प्रेजेंस ना होने के बावजूद भी क्यों रस्ट हो रहा है। तो कई थियरीज लोग दे रहे हैं, मैं जस्ट आपको ये दिखा रहा हूं, जियोलॉजी, फिजिक्स, मैथमेटिक्स, ऑब्जर्वेशनल साइंस और कई चीजों का इसमें जो है उपयोग होता है। और थोड़ा सा जो फिजिक्स, जिसको एस्ट्रोनॉमी, एस्ट्रोफिजिक्स में इंटरेस्ट है, उनके लिए ये जानना जरूरी है। कल जोशी जी ने भी बताया था कि कई प्रकार के ग्राउंड टेलीस्कोप से लोग देखते हैं। इसरो ने अपनी पहली जो है स्पेस ऑब्जर्वेटरी एस्ट्रोसेट जो 2015 में लॉन्च की थी, और उस मल्टी वेवलेंथ सैटेलाइट है, और उसने एक बहुत ही गैलेक्सी जो अल्ट्रावायलेट लाइट उसकी कैप्चर की, ऑड FS01 9.3 बिलियन लाइट ईयर्स अवे है, उसके भी इस डिस्कवरी में एस्ट्रोसेट का एक बहुत बड़ा जो है रोल है। मैं ज्यादा डिटेल नहीं देना चाहता, अभी ऑलमोस्ट खत्म हो रहे हैं हमारे प्रेजेंटेशन और लेक्चर, जो बच्चों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और जरूरी है, जिसकी वजह से हम यहाँ पे आए हैं, वो जो फ्यूचर ट्रेंड्स भी क्या है। तो फ्यूचर ट्रेंड्स ये था कि इसरो ने और दुनिया में भी देखा है कि विजिबल लाइट को, इंफ्रारेड लाइट को, माइक्रोवेव लाइट को ग्राउंड से, स्पेस से कई बार देखा जाता है, बट जब आपको एस्ट्रोनॉमी करनी है जहां पे जायंट मॉलिक्यूलर क्लाउड्स या दूसरे प्रोटोस्टार्स या इंटरस्टेलर डस्ट और उसको समझने की कोशिश करें, तो सब मिलीमीटर वेव्स एंड टेक्नोलॉजी, मिलीमीटर वेव्स एंड टेक्नोलॉजी जिसको टेराहर्ट्ज फ्रीक्वेंसी में जिसको देखा जाता है, बहुत बड़ा गैप एरिया है। तो इसरो अब जो है इस पे काम कर रहा है, बच्चों इसमें अगर जो अच्छा करेंगे फ्यूचर में भी इनको इसमें काम करने का मौका मिलेगा, कि वो जो है बहुत ही एक स्पेसिफिक फीचर, स्पेसिफिक लाइंस को पकड़ता है, उस लाइन से आप जो है इंटर जो जायंट मॉलिक्यूलर क्लाउड्स और इंटरस्टेलर मीडियम और दूसरे कई कंपोजिशन और दूसरे कई चीजों को समझने की कोशिश कर सकोगे, कर सकते हो। और वो क्या प्लान है, तो जैसे मैंने बताया कि गामा रेस से लेके कई उसमें आप बड़ी टेक्नोलॉजी और अच्छी टेक्नोलॉजी अवेलेबल है, पर ग्राउंड बेस जो है सब मीटर मिलीमीटर वेव टेराहर्ट्ज ऑब्जर्वेशन दुनिया में कई जगह पे है, बट इंडिया की भी अपनी एक प्रपोज साइट है। ये थोड़ा सा शिफ्ट पिक्चर में संभव हो गया है, जो है लद्दाख में इसको किया जाएगा, और रिसेंटली जो है हमारी टीम जो है 230-345 गीगाहर्ट्ज की टेक्नोलॉजी बनाने में लगी हुई है। बड़ी मेहनत और बड़ा करीने से इसमें काम करना पड़ता है, बहुत ही चैलेंजिंग इसका जो है इंजीनियरिंग है। अदर देन अर्थ ऑब्जर्वेशन, ऑब्वियसली सैक में जैसे मैंने बताया था, सैटेलाइट कम्युनिकेशन, नेविगेशन, जो कि एक जबरदस्त बड़ी हमारी फील्ड है जिसमें इंडिया काफी, इसरो काफी लीडर है, वो भी काम किया जाता है। और ये जो है नाविक कॉन्स्टेलेशन हम जानते हैं, जो इंडियन जीपीएस है, वो भी बाय एंड लार्ज एस्टेब्लिश कर लिया गया है, उसके एक्सपेरिमेंट हो चुके हैं, और हमारी जो है कई स्ट्रेटेजिक यूजर से उसके साथ ये टेक्नोलॉजी भी शेयर किया जा रहा है। ये लास्ट स्लाइड जो इसरो फ्यूचर में जो जाएगा या काम कर रहा है वो है ह्यूमन स्पेस फ्लाइट गगनयान, जहां पे दो या तीन हमारी धरती से हमारे व्हीकल में इंडियन जो ओरिजिन और इंडियन लोग हैं वो इसमें जाएंगे। इससे पहले राकेश शर्मा जी जो इंडियन थे वो रशियन व्हीकल से गए थे, कल्पना चावला थी इंडियन ओरिजिन थी अमेरिकन उससे गए थे, सुनीता विलियम्स जो कि सुनीता पंड्या है वो भी स्पेस आईएसएस में गए, पर वो भी नासा और अमेरिकन जो है सिटीजन है और वहां से गए। तो इसमें जो है इंडियन व्हीकल, इंडियन लैंड से, इंडियन स्पेस पोर्ट से, ये बहुत बड़ा चैलेंजिंग जो काम है वो है। इसमें काफी बच्चों को फ्यूचर में जो है इसीलिए बड़े बड़े चैलेंजेस हैं, बड़े बड़े उसके लिए अपॉर्चुनिटीज हैं। अब मैं लास्ट और सबसे इम्पोर्टेंट उस पे जा रहा हूँ स्लाइड पे,
कि सैक इसरो गोविन पे तो आप करना है, इसरो गोविन पे भी आप जाइएगा, वेदास और मॉस्टेक की साइट्स पे जाइए तो लेटेस्ट अपडेट्स, करियर अपॉर्चुनिटीज और एडवर्टाइजमेंट्स आपको इस पे खास करके मिलेगी। मेजर डिग्रीज फॉर करियर क्या है, तो बीटेक एमटेक एमएससी और पीएचडी, ठीक है, एक अलग अलग प्रकार के। तो इंजीनियरिंग के जो सब्जेक्ट्स हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स, कम्युनिकेशन, मैकेनिकल, कंप्यूटर्स, इंस्ट्रूमेंटेशन, इलेक्ट्रिकल, सिविल, रिमोट सेंसिंग, जियो इन्फॉर्मेटिक्स, एरोस्पेस, फिजिकल इंजीनियरिंग, काफी है। साइंस के लिए जो इम्पोर्टेंट है, सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट ऑब्वियसली फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स है, एमएससी और पीएचडी, जियो फिजिक्स, एटमोस्फियर, एस्ट्रोनॉमी, स्टेटिस्टिक्स, क्योंकि हम जब एप्लीकेशन में जाते हैं तो हम एग्रीकल्चर टू जूलॉजी, जेड ए टू जेड सब्जेक्ट्स जो हैं इसरो और स्पेस एप्लीकेशंस में, मेरी टीम में, हमारी टीम में लोग काम कर रहे हैं, मल्टी डिसिप्लिनरी टीम काम करती है और काफी ज्यादा आपको इसमें ऑप्शंस हैं। क्राइटेरिया क्या है, ऑब्वियसली प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग ऑफ योर सब्जेक्ट, हाई ग्रेड, और ऑब्वियसली जो है आपका जो टिल्ट टॉवर्ड्स साइंस एंड इंजीनियरिंग, एंड कुछ ट्रेनिंग कोर्सेज भी चलते रहते हैं, ट्रीज करके एक हमारी सैक साइट पे आप जाके देख सकते हो। सो आई थिंक आई हैव टेकन लॉट ऑफ टाइम एंड एट द एंड ऑफ द सेमी दिस लेक्चर आई वुड लाइक टू थैंक माय our below director Sri Nilesh Desai ji, director SAC, and all the organizers of Ganpati University, Professor Joshipura ji, Dr. Parikh ji, Dr. Patel ji, IAPT jo association hai, and all the participants and all the listeners. Thank you for patience hearing. Thank you very much. थैंक यू सो मच सर, लाइक सीरियसली इट वॉज डैम अमेजिंग। मतलब दो मिनट के लिए जैसे वी फॉरगॉट टू ब्लिंक आवर आईज सर, it was thank so you. nice, and the way you carried out from the history then the present day and to the application part, and the way you explained about the parts of the rockets, because most of the time even the you know very special and PhD students also they don't know what is payload, then what is the rocket structure, then what is the launch pad, but wow, you made it so clear, like crystal clear, or just bariki se aapne sab kuch samjhaya, aur ये तो बात हम सबको माननी पड़ेगी कि इसरो हमारे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बिकॉज यू नो नॉट ओनली हेल्प अस टू रेस्क्यू फ्रॉम द इमरजेंसीज, बट यू आल्सो गिव अस यू नो यू प्रोड्यूस सो मेनी डिफरेंट स्टेप्स फॉर द ह्यूमन डेवलपमेंट सर, थैंक यू सो मच। थैंक यू आई ट्राइड इन सम ऑफ द फॉर्मल एंड इनफॉर्मल वे टू कन्वे टू स्टूडेंट्स, connect with yesterday's fantastic talks by Professor Joshipura ji and Dr. Joshi, and try to bridge between now my lecture and Shri Darshan Patel ji's lecture also. So probably if I have missed something or something is there, then it is okay. Otherwise, I thought it should be at least one student go out of this webinar with the help of Ganpati University's platform. They should get benefited, because these are some of the information they seek always, and they are always perplexed how much options, what are the options, what kind of aspects are being actually touched at various centers of ISRO. So I tried that way. So definitely, sir. You liked it. Thank you very much. Yes, sir. Because the way you explain the technical parts, even this so serious, which have, you know, a deep concept, but फिर भी आपने उसको जो एकदम you know butterly आपने समझा दिया हम सबको. So even the non-space student or the non-space person will able to understand. So thank you. So now it's a time for questions. We'll take some questions, and we have a lot of questions actually. So I will try to answer some of them if you I know. Yes, sir. So first question is from Jaydeep Balsara. Which metal is used in launch pad because it can melt high temperatures? So which metal is used, sir? ये बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। लॉन्च पैड जो होता है वो पूरा कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर होता है। आज मेरे पास समय कम था तो मैं बहुत सारे दूसरे फोटोग्राफ्स नहीं दिखा पाए। पूरा कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर होता है,
और उनकी बात सही है कि कंक्रीट स्ट्रक्चर और दूसरे भी जो आसपास का मटेरियल है वो तो मेल्ट हो जाएगा, कैमरास भी काफी दूर से हम फोटोग्राफ करते हैं। इंपॉर्टेंट बात क्या है जो फिजिक्स के स्टूडेंट्स को भी जानने की जरूरत है, लॉन्च पैड एक कंक्रीट का खाई जैसा उसमें बनाया जाता है, कुआं जैसा एक स्ट्रक्चर बनाया जाता है, ठीक है, और जो पूरी गर्मी है जब ये भयानक थ्रस्ट निकलता है और ये जब जाता है तो उसके आसपास के एरिया में 5-6 किलोमीटर तक उसकी जो भयानक एक तरह के ट्रेमर से देखा जाता है, समझा जाता है, फील किया जाता है। अब जब वो लॉन्च पैड से निकलता है उसी समय पे स्प्रिंकलर्स की तरह, अगर आप जानते हो कि साउंड वेव्स और शॉक वेव्स एंड गर्मी को कम करने के लिए एक तरह का, अगर पुराने जमाने का भी एक कंसेप्ट था कि जब तोप चलती थी कैनन्स तो क्या किया जाता है कि वाटर का जो है पर्दा टाइप उसमें डाला जाता है विच एब्जॉर्ब्स मैनी ऑफ दीज शॉक वेव्स, मैनी ऑफ दीज जो गर्मी का भी जो रहता है वो सभी चीजों को वो एब्जॉर्ब करने की कोशिश भी करता है ताकि वो दूसरे लंबे तक ना जाए। और जो जो फ्लेम निकलती है वो फ्लेम एक स्पेसिफिक, क्योंकि वो तो इंजीनियरिंग मार्वल है, वो बहुत ही एक सुंदर शेप में पूरे एरोस्पेस इंजीनियरिंग का वो हार्ट पार्ट है, रॉकेट इंजीनियरिंग का वो हार्ट पार्ट है। कॉन्स्टेंटिन ने 1920s में वो इक्वेशंस दिए हैं कि किस तरह के स्ट्रक्चर, किस तरह के नोजल डिजाइन, किस तरह का जो है आउटवर्ड उसका वेंट होगा और कहां पे आग जाएगी। सो एवरीथिंग इज नोन। तो वो जो जो जगह जाता है वैसे पूरा कंक्रीट का होता है, एंड वंस इट लिफ्ट्स अप फ्रॉम द पैड तो एक स्पेसिफिक उसका जब हो जाता है थोड़ा सा 50 मीटर 100 मीटर चला गया, सो देन देयर इज नो प्रॉब्लम। उन्होंने जो पूछा वो पास्ट में जो बच्चे हैं तो मैं थोड़ा एग्जांपल भी दे देता हूँ, उनको जानना बहुत बहुत जरूरी है, नहीं जानते हैं तो आप आज ही उसको देखिए, जहां पे प्रोफेसर फेनमैन का वन ऑफ द ब्यूटीफुल इंजीनियरिंग कॉन्ट्रीब्यूशन आता है कि अगर आप जैसे जोशीपुरा साहब या किसी ने कल नहीं किसी और ने लेक्चर में कल कहीं पे दिखाया 1986 में एक चैलेंजर यान था, वो चैलेंजर यान नासा ने जब भेजा तो लॉन्च पैड से उठ के ही थोड़ा ऊपर ब्लास्ट हो गया था पूरा, उसमें 6 या 7 एस्ट्रोनॉट्स थे, वन ऑफ देम वाज ए टीचर जो नॉर्मली स्पेस साइंटिस्ट या एयरफोर्स का कोई कमांडर नहीं थी, वो टीचर थी, वो सब लोग वहां पे उसमें जल के जो है उनकी डेथ हो गई। जब उसको देखा गया कि उसका कारण क्या है, अब ये तो ऊपर चला गया, कुछ फोटोग्राफ्स थे और वो पूरी जो है एक सॉन्डर्स कमिटी बनाई गई नासा की, वो तो सेनेटर थे, और उसमें प्रोफेसर फेनमैन जो कि बीएससी स्टूडेंट्स को और एमएससी स्टूडेंट को खास करके अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट्स को पढ़ाते हैं और उनका शौक ही पढ़ाना था, उनको इनवाइट किया गया, और जब उन्होंने कॉज और उसके समझ आई तो पता चला कि रॉकेट के स्पेसिफिक जो स्टेजेस हैं मेन इंजन से जुड़े हुए वहां पे एक रिंग होती है, उसको ओ रिंग बोलते हैं, ओ रिंग में क्या प्रॉब्लम हुआ, फिजिक्स का सुंदर उन्होंने एग्जांपल दिखा के बताया कि वो जब उड़ा गया था, छोड़ा गया तो बहुत ही ज्यादा ठंडक थी बाहर, वो एक अपने इंजीनियरिंग क्राइटेरिया से वो बाहर उड़ा रहे थे और वो जो पूरा मिशन को पुश किया गया जानते हुए भी, तो वो जो ओ रिंग थी उसके नीचे वो ओ रिंग जो है ब्रिटल बन जाती है गर्मी और ठंडी के उसमें, और वो ब्रिटल बन गई और वो जो है ब्रेक होने से वहां से जो है पूरा जो है एक्सीडेंट का वो कारण बना और पूरा वो जल के खाक हुआ। जब जलता है वो पूरा खत्म हो जाता है, देयर इज नथिंग टू से। हम एक दो मैं एग्जांपल दे सकता हूँ, मेरे पास वो था, मैं खुद जब लॉन्चिंग में रात का एक लॉन्च था और मैं फ्लेम स्पेक्ट्रोस्कोपी करने गया था, तो जब हम सबसे पास में खड़े थे 5-1 किलोमीटर दूर, लॉन्च जब हो रहा है 5 किलोमीटर खुले में पूरी सेफ्टी टीम के साथ हम इंस्ट्रूमेंट साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट लेके खड़े थे कि जब वो लॉन्च पैड से उठेगा, है ना, अगर
अगर टाइम है कोई बात नहीं, नहीं तो मैं दिखा था, बहुत ही सुंदर वीडियो है, वो उठेगा तो कैसे वो हम फ्लेम उससे निकलती है, फ्लेम से क्या फिजिकल प्रॉपर्टी होती है, एक्सपेरिमेंट करना था, बट अचानक लास्ट मोमेंट ऑफ लॉन्च सायरन बजी और हमें बोला गया कि अब विद इन सेकंड्स आपका जिस जगह पे जो है सब छोड़ के 10 किलोमीटर 7 किलोमीटर दूर लॉन्च पैड छोड़ के चले जाइए। कारण क्या था कि उसमें से गैस जो है लीक होने लगा था। देयर वॉज नो एक्सीडेंट, देन सेफ्टी टीम एंड इंजीनियर्स दे कंट्रोल्ड इट। दो दिन लॉन्च जो है शिफ्ट किया गया एंड देन इट वेंट। वो आईआरएनएसएस हमारे नाविक जीपीएस का पहला सैटेलाइट का लॉन्च था और वो सक्सेसफुल हुआ। तो ये सब जानकारी और सब सॉरी ध्यान वहां पे दिया जाता है। और थोड़ा भी अगर ये रॉकेट जा रहा है, कोई भी रॉकेट जा रहा है, उसको चारों ओर से देखा जाता है, कैमरा से, इंस्ट्रूमेंटेशन से, और एक और उसमें ऑटोमेटिक अपना कंप्यूटर प्रोग्राम भी होता है कि उसकी टिल्ट या उसकी ट्रेजेक्टरी थोड़ी भी डेविएट हुई किसी भी कारण से, विच इज नॉट एट ऑल अलाउड, वो अपने आप वो जो है ब्लास्ट अपने आप को कर देगा। तो जब लॉन्च पैड छूट जाता है या लॉन्च पैड में लास्ट मिनट आ जाती है, इट ऑल गोज ऑन ऑटोमेटिक वे, उसमें सब कुछ प्रोग्रामिंग किया गया होता है इन इवेंचुअलिटी को भी देखते हुए। सॉरी मैं थोड़ा लंबा चला पूरी टेलिंग में। नो सर, इट वाज रियली इंफॉर्मेटिव सर, ये सब चीजें ही जरूरी होती है सर ये जानने के लिए। थैंक यू सर। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज हाउ कैन वी फाइंड आउट रिसोर्सेज व्हिच आर अंडरग्राउंड थ्रू सैटेलाइट। Great question and inquisitive question by student. So thank you for this question, which is actually हम भी इतना पढ़ने के बाद भी हमें क्वेश्चन नहीं आता था, क्योंकि हम हमारे पास ऐसी इंफॉर्मेशन या इस तरह की चीजें उस समय पे नहीं थी। जमीन के अंदर जो चीज होती है वो कुछ वेवलेंथ रीजन में तो देखने से आप रहे। Human can see 400 से 700 nanometer as we said. Satellite can see beyond, जो मैंने पहले भी बताया जोशीपुरा साहब का वो रेफरेंस लेते हुए, और साइंस जो हम कुछ नहीं देख सकते वो भी वो इंस्ट्रूमेंट देख सकता है। जमीन के नीचे जाने के लिए आपको कुछ फ्रीक्वेंसीज का उपयोग करना पड़ता है जो कि माइक्रोवेव फ्रीक्वेंसीज है, बट उसकी भी अपनी एक क्षमता है, भेदन क्षमता, पेनिट्रेशन पावर। वो कुछ सब सरफेस के कुछ सेंटीमीटर और सब सरफेस की इंफॉर्मेशन ही जान सकती। उसके नीचे सैटेलाइट से देखना, जो ग्राउंड प्लेनिट्रेटिक रडार होता है, जैसे ग्राउंड सर्वेज में होता है, वो टेक्नोलॉजी का स्पेस से जब उपयोग होगा तो थोड़ा और आप देख सकते हो। बट आप देखिए साइंटिस्ट की ग्रेट, वन ऑफ द ग्रेटेस्ट डिस्कवरीज, और मैं जिसको बहुत अच्छा मानता हूं, नासा ने जो करके दिखाया था। अब बताएंगे कि सरफेस में था, हमें तो पानी जानना था, हमें बहुत ही नीचे कुछ चीजें वो जाननी थी, वो तो आप बता नहीं रहे हो, तो उन्होंने क्या इनडायरेक्ट वे निकाला, उन्होंने ऐसा एक सैटेलाइट बनाया, दो सैटेलाइट बनाए फॉर्मेशन फ्लाइंग, आगे पीछे चल रहे हैं, जैसे हम फाइटर प्लेन चलते हैं, बिल्कुल प्रिसीशन से। इन दोनों की ऑर्बिट्स, इन दोनों की यॉ पिच कुछ भी अलाउड नहीं है, परफेक्ट एक दो आसपास चलेंगे, दो माइक्रोवेव सेंसिंग के इंस्ट्रूमेंट्स लेके। अब वो क्या करेगा, मान लीजिए वो दिल्ली और उत्तर प्रदेश के ऊपर से पास हुआ, अब उसने वहां की जो भी जियोलॉजिकल फॉर्मेशन है उसकी लिथोग्राफी का कोई इंफॉर्मेशन उसने हमें लाके दिया। अब उसको क्या समझ रहे हैं कि अगर उसके अंदर पानी जो पहले था और आज पानी लोगों ने निकाल दिया है जमीन के अंदर से, काफी नीचे चला गया है, तो ग्रेविटेशनल उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स में स्लाइट फर्क आ जाता है, एक मॉडलेबल फर्क आता है। और ये दो जो सैटेलाइट है जो कि बाल की साइज से भी कम डेविएशन अगर है तो भी वो पकड़ते हैं, उनके सिग्नल में डिफरेंशियल सिग्नल वो पकड़ते हैं और उसकी ग्रेविटेशनल एनोमली को पकड़ के वो कह देते हैं कि यहाँ पे पानी का जो स्तर है वो ऐसा है। और ये एक उन्होंने डिस्कवरी करके दिखाया कि इंडिया में, खास करके नॉर्थ इंडिया में,
पानी कई साल पहले काफी ऊपर तक था और आज जो है पंपिंग करके इरिगेशन एंड दूसरे पर्पजेस के लिए लोगों ने निकाल के उसमें यूज कर लिया है, तो पानी जो है कम हो गया। वो ग्रेस GRACE ग्रेविटेशनल एनोमली ऑब्जर्वेशनल सिस्टम है, बच्चे पढ़ सकते हैं, बहुत ही सुंदर फिजिक्स के उसके कंसेप्ट जाते हैं, उससे वो लोग इनडायरेक्टली और फिर उसका मैथमेटिकल मॉडलिंग जब बन गया तो पूरे जो है मॉडल बन गया। दूसरा, अगर आप अलाउ करो, बच्चों के लिए जानना जरूरी है, हम सैटेलाइट से वेजिटेशन को देखते हैं, मैं तो उस फील्ड में काफी काम किया, तो वेजिटेशन में क्लोरोफिल होता है और दूसरे पानी वानी होता है, उसी का हम सेंसिंग ऊपर से करते हैं। बट लोग कहते हैं वो तो दिखता है, खराब हो गया, अच्छा हो गया, आप अंदर की कोई चीज बता सकते हो जो कोई नहीं देख सकता, तो उसके लिए फ्लोरेसेंस हम कई और जगहों पे यूज करते हैं, केमिस्ट्री में तो काफी यूज होता है, फ्लोरेसेंस एक होता है। अगर वेजिटेशन हेल्दी है तो एक स्पेसिफिक वेवलेंथ में अपनी लाइट छोड़ता है, बहुत ही फीबल, और वो नॉर्मली कोई पकड़ ही नहीं सकता, बट हाई क्लास अगर आपने इंस्ट्रूमेंट बनाया जो देख ही नहीं सकता था तो आप वो फ्लोरेसेंस को आप पकड़ सकते हो। तो हेल्दी सरफेस है उसका फ्लोरेसेंस पता है, और स्ट्रेस्ड है तो स्ट्रेस तो आपको बाद में दिखना है, जैसे आदमी को खराबी हो रही है तो आप कोई जब अंदर से देखते हो तो पहले से पता चल जाता है, बाहर बाद में दिखता है, सेम तरीके से कई चीज ऐसे, उसी तरह से सॉइल मॉइस्चर, सरफेस सॉइल मॉइस्चर को भी रडार से थोड़े एक लेवल तक कितना मॉइस्चर है वो भी रडार टेक्निक से जाना जाता है। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं, लिमिटेड एग्जाम्पल्स हैं कि सरफेस के नीचे चीजें को कैसे देखा जाता है, बाकी लिमिटेशन है और फ्यूचर टेक्नोलॉजी में वो काफी बड़ा चैलेंज भी है। Okay, thank you so much, sir. Sir, we'll take one last question. And sir, there are a lot of questions and our participants really want to get answers. So sir, can you share your email ID so that we can share it to participants if you're comfortable, sir? Digish bhai has got my email ID and personal email ID he can give them. And just they can write Ganpat University as a reference so that if I can, I want to sort them easily. Whatever I know, I will try to answer those queries. I am not expert of everything, but whatever I know, so that much at least I will give. So thank you very much. Okay, sir. The last question is, sir, Elon Musk is planning for colonization on Mars. Is it safe? Because of asteroid belt, there can be more asteroid collision on Mars. And I really like this question, actually. Yeah. वो asteroid belt में और Mars जो है comparatively that it is not that much dangerous. पहली बात, ठीक है? Asteroid point of view, it is dangerous, but not that much dangerous. वो तो वो एक बात होगी. Dangerous जो है उसमें चीजें हैं जैसे मैंने दिखाया कि वहां कार्बन बता नहीं पाया, हमने काफी उस पर काम किया, वैसे कार्बन डाइऑक्साइड 95% है, पानी कहीं अगर है अभी भी खोज जारी है, ऑक्सीजन नहीं है, पानी नहीं है, तो आप कैसे रहोगे? तो डेंजरस मेरे हिसाब से अगर टेक्नोलॉजिकली अगर आपने कोई आपका सेफ हाउस बना पाए, साइंटिफिकली प्रूवन सेफ हाउस इज, जो एक मार्स मूवी बहुत ही सुंदर तरीके से किसी व्यक्ति ने बनाया था, और आप आपके जो भी फंडामेंटल रिक्वायरमेंट ऑफ लाइफ चीजें आप वहां पे ले जा सकते हो और वापस आने की भी तैयारी कर सकते हो सेफली, है ना, तो मुझे नहीं लग रहा है कि वो बहुत बड़ा चैलेंज, मतलब आने वाले समय में, आज के दिन वो बहुत बड़ा स्वप्न जैसा है, बट मैं कुछ समय में मैं ऐसा मान रहा हूं इट वुड नॉट बी दैट डेंजरस। दूसरी कई उसके एस्पेक्ट्स हैं, डेंजरस का जो है क्योंकि उस पे मार्स के बवंडर्स जो वो आते हैं धूल के और दूसरे कई प्रकार के और कई दूसरी भी उसमें जो है नेचुरल कैलामिटीज और नेचुरल जो वेदरिंग इफेक्ट्स और दूसरी कई चीजें हैं, बट तो भी इट इज नॉट दैट मच डेंजरस एंड इट मे भी, हम तो नहीं बट ये जो जनरेशन अभी सुन रही है और उनके भी बच्चे हैं,
प्रॉबली वो लोग बहुत इजीली इन चीजों को एक्सेप्ट कर पाएंगे, देख पाएंगे अपनी आंखों से कि कैसे ह्यूमन जो है ट्रैवल कर रहा है मार्स तक और वहां जाके एक कुछ समय के लिए समय व्यतीत भी कर सकता है. सो आई डोंट सी मच प्रॉब्लम. हमारे लिए, हमारे देश के लिए वो प्रायोरिटी नहीं है और कई स्पेस फेयरिंग देश के लिए प्रायोरिटी नहीं है, और नासा या एलन मस्क वो लोग उसमें जरूर वो कर सकते हैं. थैंक यू सर, थैंक यू फॉर गिविंग मोस्ट ऑफ ऑल द आंसर्स टू आवर पार्टिसिपेंट्स क्वेश्चन सर. थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू वेरी मच प्रियंका जी. थैंक यू, थैंक यू. ओके, सो मूविंग फॉरवर्ड आई वुड रिक्वेस्ट डॉक्टर दर्शन देसाई सर टू इंट्रोड्यूस आवर अमेजिंग सेकेंड स्पीकर ऑफ द डे टू. ओवर टू यू सर. Thank you, Priyanka ma'am. And I'm very grateful again on behalf of physics department. I would like to invite Darshan Kumar ji. Before I do that, I would like to draw your attention to the way these this journey has progressed. See, aapne jo bhi hamare participants hain unke liye bolna chahunga ke bahut hi simple bhasha mein ye kahunga ke we started by looking at how enigmatic our space is. राइट, जहां पर हम रहते हैं और जहां पर अर्थ है वो कितना एनिग्मेटिक है, कितना मिस्टीरियस है, उसको किस तरह से जानना, हाँ उसके लिए हमारे क्या प्रयत्न हो रहे हैं, इसके बारे में हम डिस्कशन कर रहे हैं. पिछले तीन जो हमारे वेबिनार रहे उसपे से आपने काफी कुछ जाना होगा इसके बारे में. आपने स्पेस के बारे में जाना, एक्सोप्लैनेट्स के बारे में जाना. अब धीरे धीरे हमारा जो फोकस है वो हमारा जो घर है, हमारा जो अर्थ है, उसकी ओर आ रहा है. हम ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि किस तरह से रिमोट सेंसिंग से आप स्पेस और अर्थ के बारे में जान सकते हैं. इसके साथ साथ आई एम वेरी ग्रेटफुल टू द स्पीकर्स दैट दे हैव एक्चुअली शोन अ लॉट ऑफ लाइट ऑन किस तरह से हमारा जो बेसिक फिजिक्स है ये काम में आता है ये चीजें करने और जानने के लिए. तो जो भी हमारे पार्टिसिपेंट्स है आशा रखता हूँ कि वो लोग अपने जो रेगुलर कोर्स ऑफ स्टडीज है उसमें इतना ही ध्यान देंगे जितना वो ये सब चीजों में देते आए हैं. देर इज अ वेरी नैरो लाइन ऑफ डिमार्केशन बिटवीन यू नो कॉन्सेप्चुअलाइजिंग समथिंग एंड पुटिंग इट टू एप्लीकेशंस, एंड दैट वेरी नैरो लाइन इज बेसिकली यू नो हैज बीन साइंस एंड इंजीनियरिंग, एंड दैट नैरो लाइन ऑफ डिमार्केशन इज नाउ डिफ्यूजिंग डे बाई डे. जैसे फॉर एग्जाम्पल आप कोई कॉन्सेप्ट रखते हैं कि मेरे पास एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है तो उसके बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, वो यूनिफॉर्म होगा. जब आप एक्चुअली लैब में जाते हो एंड ये चीज करने की कोशिश करते हो तो आपको फ्रिंजिंग मिलता है एट द बॉर्डर्स, फिर आप उसके बारे में कुछ करना चाहते हो और फील्ड यूनिफॉर्म करते हो. पर ये जो पूरा आपका जर्नी होता है हाँ ये बहुत ही इंटरेस्टिंग होता है. इसी चीज को फिर आगे एप्लीकेशंस में डाला जाता है कुछ करने के लिए, कुछ जानने के लिए. तो आई होप आप लोगों को हम थोड़ा सा मोटिवेट कर पाए हैं इसके बारे में. इसी लाइंस पर आगे जाते हुए कहूंगा कि हमारा जो नेक्स्ट टॉक होने वाला है दैट इज ऑन वेदर सैटेलाइट्स एंड उसके जो सोसाइटल एप्लीकेशंस है उसके बारे में फ्रॉम मिस्टर दर्शन कुमार के पटेल जी. Who is a senior scientist and head of division at MOSDEC. Sir ने जो अपना formal education है वो famous BBM विद्यानगर से लिया था with engineering and electronics for the gold medal in 1989. And then immediately he joined ISRO. He has been serving ISRO since last 32 years. He is a head of MOSDEC, which is database and web-based software division. And he's, you know, basically at the Space Application Center, Ahmedabad ISRO. उन्होंने काफी कुछ काम किया है ग्राउंड चेकआउट सिस्टम्स पे. बहुत ही फेमस सैटेलाइट्स है उसके ऊपर उन्होंने काम किया है. He has been a team member of integration of imager and sounder payloads, INSET 3D, INSET 3DR, ये सब फेमस नाम आपने आप सबने सुने होंगे. Currently, he is also working as a head of DWD, MRG, and EPSA. He is also responsible for activities of data acquisition, data processing, product generation, data dissemination for MOSDEC web portal. He has realized and monitored contracts for various projects for automatic weather stations.
He's also a deputy project director for data archival dissemination and capacity building for the Ocean Set 3 project. And jaisa maine kaha, he'll be talking about weather satellites and how they can be used for societal applications. Very warm welcome to you, Darshan sir, and over to you, sir. Thank you. Thank you, Dr. Darshan Desai. Now I will share my screen. I think it's visible to all. Yes. Okay. So, namaskar. Thank you. And welcome all the participants. And I'm really very much thankful to Professor Josipura, Dr. Vishal, and Dr. Mehul Pandya. And Mehul Pandya ne aaj jis hisab se pura presentations bataya ISRO ki various activities aur jis hisab se aapko glimpse deke puri journey karwai hai, kafi mera kaam aasan kar diya hai. Actually, Mehul ji ko sunna to bahut ek opportunity hoti hai. Inki kafi knowledge depth hai subjects mein, particularly ye jo remote sensing related hai isme. इन्होंने मार्स वगैरह जो है इनके ऊपर काफी काम किया है, काफी हार्ड वर्किंग है. और मैं इनका जहां से छूटा हुआ है सेगमेंट्स कि जो अब हम आते हैं प्लैनेट से अभी हमारे घर की ओर जो अर्थ है इसके बारे में ज्यादा आपको अलग अलग क्या क्या एक्टिविटीज क्या क्या सोसाइटी के लिए बेनिफिट्स हो सकते हैं वो मैं आपको शेयर करूंगा. दूसरा इसमें मैं एक बार जस्ट ओके सो मैं कुछ आइडिया दे देता हूँ कि क्या क्या मेरे प्रेजेंटेशन में बताने वाला हूँ. आपको एक पूरा इंट्रोडक्शन एंड ओवरव्यू दूंगा. इसरो के अलग अलग जो मिशंस हुए हैं इसके बारे में बताऊंगा. डिफरेंट वेदर सैटेलाइट्स के बारे में बताऊंगा. देन इसकी जो वेरियस प्रोडक्ट्स एंड एप्लीकेशंस होती है जो कॉमन मैन के लिए यूज होती है, सोसाइटी के बेनिफिट्स के लिए होती है, वो बताऊंगा. देन विजुलाइजेशंस एंड एनालिसिस ऑफ वेदर डेटा बताऊंगा. एंड दूसरा मेरे को ये हाइड कैसे करना है, लेट मी या जो दिस या देन ये डेटा जो सैटेलाइट्स का डेटा है वो नॉर्मल स्टूडेंट्स एकेडेमिया है जो रिसर्चर्स है इनको कैसे पहुंचाना चाहिए, इनको हाउ दे कैन एक्सेस, इसके बारे में मैं बताऊंगा. इसरो के जो फ्यूचर मिशंस है क्या क्या अपकमिंग मिशंस है इसके बारे में बताऊंगा. एंड हमारे आउटरीच प्रोग्राम्स है इसके बारे में बताऊंगा. एंड टाइम जो परमिट मिलेगा तो मैं एक मॉसडेक का लाइव डेमोन्स्ट्रेशन दूंगा अपनी वेबसाइट के बारे में. बेसिकली अपना जो इसरो का और डॉक्टर विक्रम साराभाई जो हमारे फादर ऑफ इंडियन स्पेस प्रोग्राम है इनका विजन मेन ये था we should be none in the second to the none in the application of advanced technology and to solve the humans and society's real problem. So apna main maksad ye hai ki societies aur jo humanity hai inko benefits kaise karna hai using the space technology. And jaise Mehul bhai ne bataya ki jo sat mein zyadatar kafi payloads bante hain jo hamare communications hai, रिमोट सेंसिंग पेलोड्स है, प्लैनेटरीज के लिए है, वो मेन काम यहाँ होता है और इसके बारे में काफी एक्टिविटीज चलती है. सो अपना मेन एम जो इसरो का भी है दैट इज फॉर ए नेशनल डेवलपमेंट व्हाइल परस्यूइंग द स्पेस साइंस रिसर्च और आत्मनिर्भर भारत की ओर हम काम कर रहे हैं. हम सब मिलके पूरे ऑन बिहाफ ऑफ टीम इसरो में ये पूरा आपको प्रेजेंटेशन में काफी आइडियाज जो हम बना रहे हैं, एप्लीकेशंस बना रहे हैं, इसके बारे में आपको बताऊंगा. सो हमारा अभी अर्थ के लिए मेजर जो डिजास्टर वल्नरेबिलिटीज है वो बहुत ही ये है कि जिससे हमको आप देखेंगे इतने सालों में बिलियंस ऑफ डॉलर्स इधर थ्रू फ्लड देन अर्थक्वेक सुनामी साइक्लोन ड्रॉट एक्सट्रीम हीट्स
ये सब अलग अलग हमारे जो वल्नरेबिलिटीज है डिजास्टर्स की और हमारे वल्नरेबल एरिया है, इसके ऊपर हमारा जो स्पेस एप्लीकेशन सैटेलाइट से हम कैसे इनको डिटेक्ट करें, अर्ली वार्निंग सिस्टम जनरेट करें, इनकी एप्लीकेशंस डेवलप करें ताकि नॉर्मल सोसाइटी और पीपल्स के लिए काम आ पाएंगे। जैसे अभी देख रहे हैं कि अभी ये कल ही न्यूज़पेपर्स में रिपोर्ट है कि पहले 3 दिन में जितनी बारिश होती है वो अभी 3 घंटे में आ जा रही है, फिर 20 टाइम्स जो घटनाएं बढ़ गई है जिसमें बादल फटने की है, भूस्खलन है, तो ओला गिरने की है, तो ये सब मौसम में काफी बड़ा बदलाव आया है। मेहुल ने काफी एक अच्छा रिसर्च किया हुआ है कि लॉकडाउन होने से वेदर और जो इकोसिस्टम्स में एनवायरनमेंट में क्या फर्क पड़ा है। जैसे पहले 46.7 डिग्री तक हमारा टेम्परेचर चला गया था 2017 में, अभी 2 साल से वो बिलो 45 रह रहा है। जैसे ही ह्यूमन एक्टिविटीज बढ़ेगी तो शायद ये टेम्परेचर और बढ़ेगा। तो ये जस्ट ओवरऑल हमारा वेरियस डिजास्टर्स है, तो इसको निपटने के लिए इसरो ने पहले कितने माना डिफरेंट ग्लोबल कम्युनिटी ने भी कैसे काम करना चालू कर दिया। तो 1960s से पहला हमारा जो कैमरा बनाया और वहीं से लेकर अभी 21वीं सदी में हमने काफी काफी एडवांस्ड कैमरास बना दिए हैं, रिमोट सेंसिंग पर्सपेक्टिव और काफी डिफरेंट जो वैरायटीज है, नेविगेशन है, कम्युनिकेशन है, इसमें वर्क किया है और ये डिफरेंट सैटेलाइट्स बनाए हैं। ये अभी तक के इसरो के जितने सैटेलाइट्स लॉन्च हुए बनाए हैं और लॉन्च किए गए इसका डिटेलिंग्स है। देन जनरली इसरो में हम लो अर्थ ऑर्बिट के ऊपर काम करते हैं, सैटेलाइट को रखते हैं और जो जियोस्टेशनरी और जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट में काम करते हैं। मेहुल ने काफी प्लेनेटरीज हमारा मिशन है मंगलयान और चंद्रयान के बारे में आपको ऑलरेडी आइडिया दिया है, तो मैं आपको अर्थ के रिलेटेड ही ज्यादातर बताऊंगा। तो बेसिकली हमारा जब ह्यूमन आईज है वो 4.5 किलोमीटर ही देख सकती है, जैसे जैसे हम ऊपर हाइट बढ़ाएंगे तो जैसे प्लेन से 10 किलोमीटर तक का एरिया कवर कर सकते हैं, तो लो अर्थ ऑर्बिट से हमारा 2000 किलोमीटर का एरिया हम कवर कर सकते हैं और 36,000 किलोमीटर जो जियोस्टेशनरी ऑर्बिट है तो वहां से हम 13,400 किलोमीटर तक का एरिया कवर कर सकते हैं। मैं आगे और भी इसके बारे में डिटेल्स बताऊंगा। तो ये जियोस्टेशनरी सैटेलाइट से ऐसा पूरा अर्थ ग्लोब कवर होता है और ये जो लो अर्थ ऑर्बिट होती है इसमें एवरी टाइम जो सैटेलाइट घूमता है अर्थ के आजू बाजू तो इनके फुटप्रिंट में जो जो एरिया कवर होती है इनकी ऑर्बिट आती है। अभी तक इसरो ने जनरली 4 से 5 कैटेगरी के डिफरेंट सैटेलाइट्स बनाए हैं जिसका एप्लीकेशंस मेनली लैंड एंड वाटर रिलेटेड्स हैं, जिसमें रिसोर्स सेट एंड आरआई सेट्स हैं, देन हायर रिजोल्यूशन सैटेलाइट्स है कार्टोग्राफी के लिए, दैट इज अवर कार्टोसेट सीरीज, देन ओशनोग्राफी के लिए और मेट्रोलॉजी के लिए 2 अलग अलग सैटेलाइट्स की हमने सीरीज बनाई है जिसमें ओसन सेट, स्केट सेट, सरल ऐसे सैटेलाइट्स हैं, देन कल्पना, इनसेट 3D की सीरीज है, देन मेगाट्रॉपिक करके जो सैटेलाइट्स बनाया है फ्रांस के साथ कोलैबोरेशंस करके, और फ्रॉम द स्पेस हमने जो रिजोल्यूशंस जैसे जियोस्टेशनरी सैटेलाइट्स होते हैं इनकी जो रिजोल्यूशंस है हमने डे बाय डे काफी अच्छी इम्प्रूव कर ली है और हमके हमारे पास जो 1 किलोमीटर से लेकर माने फ्यू किलोमीटर से सब मिलीमीटर तक की कैपेबिलिटी इमेजिंग कैपेबिलिटीज आ गई है। ये एक जो माइक्रोवेव इंस्ट्रूमेंट्स है जो इसरो ने अभी तक बनाए हैं जो भास्करा 1 से लेकर आरआई सेट का जर्नी है पूरी इसरो की। देन इसको मैं नीचे ले देता हूँ एक सेकंड। हाँ, इलेक्ट्रो ऑप्टिकल्स एंड माइक्रोवेव पेलोड्स का एक ग्लिम्स है जो हमारे ज्यादातर स्पेस एप्लीकेशन सेंटर अहमदाबाद में बनते हैं और इनके पिक्चर्स बताए गए हैं कि कैसे कैमरा
दिखता है और वो जो सैटेलाइट में फिट करके इसको लॉन्च करते हैं। और इसको लॉन्च करने के बाद जो लो अर्थ ऑर्बिट सैटेलाइट्स हैं, इसमें बेसिकली जो कैमरा बताया मैंने, जो इसमें पिक्चर है, इसमें कलेक्टर्स होते हैं, डिटेक्टर्स होते हैं, देन रिसेप्टर होता है, एंड देन रिकॉर्डिंग फैसिलिटीज होती है। और वो जो डेटा बनता है वो हम थ्रू टेलीमेट्रिक ग्राउंड स्टेशन में ट्रांसमिट कर देते हैं। तो सैटेलाइट लो अर्थ ऑर्बिट में है तो वो अर्थ के आजू बाजू पोलर ऑर्बिट में घूमता है और जो पिक्चर्स लेते जाता है इनका डेटा हमको अर्थ पे ट्रांसफर करते हैं। तो इसको जो पोलर सैटेलाइट बोलते हैं। और एक दूसरा जो मैंने बताया वो जियोस्टेशनरी सैटेलाइट है, वो 36,000 किलोमीटर दूर है, और पोलर सैटेलाइट है वो लेस देन 900 किलोमीटर के आजू बाजू रहते हैं। तो पोलर सैटेलाइट से हमको जो डिफरेंट जो एप्लीकेशन हम डेवलप कर रहे हैं, जिसमें फिशरीज है, डेयरी है, देन जो अपना पेस्ट एंड डिसीज जो डेवलप होते हैं अपने क्रॉप्स में, इसका डिटेक्शन एंड फोरकास्टिंग करते हैं, इरीगेशन के लिए काम करते हैं, ड्रॉट सिचुएशंस का असेसमेंट्स करते हैं, प्लांटेशन एंड एग्रो फॉरेस्ट्री के लिए बात करते हैं, सॉइल का जो डिफरेंट प्रॉब्लम है सॉइल मैपिंग करते हैं, देन हॉर्टिकल्चर क्रॉप एरिया एस्टिमेट एंड क्रॉप एरिया एकरेज जो होती है, हमारा कितना फसल पकेगा इस साल, कितना वो, इसका एस्टिमेशन निकालने के लिए पूरे काफी एप्लीकेशंस डेवलप की है, पर्टिकुलरली अपने स्पेस एप्लीकेशन सेंटर्स में। तो ये बात जो आपको मैंने आइडिया दिया है, दैट इज लो अर्थ ऑर्बिट को जो सैटेलाइट्स हैं हमारे, रिसोर्स सेट्स है वगैरह, इनकी एक मैंने एप्लीकेशंस बताई है। अब मैं आपको ले चलता हूँ जियोस्टेशनरी सैटेलाइट्स, जहाँ पे हमारा वेदर रिलेटेड हम ज्यादातर इंफॉर्मेशन निकालने का ट्राई करते हैं। जो इनसेट सीरीज हमारी है, इनसेट 3D, 3DR, 3DS फ्यूचर में लॉन्च करेंगे। देन इसमें जनरली जैसे जो पेलोड्स होते हैं, जो कैमरा है, तो दो टाइप के कैमरा बनाए हैं, और ये दोनों कैमरा एक जो सैटेलाइट के ऊपर लगाते हैं, ये जैसे देखिए लेफ्ट और राइट साइड में लगाया हुआ है। दोनों कैमरा की जो कैपेबिलिटीज है, जैसे स्पेक्ट्रल रिजोल्यूशंस इनके, इनकी रेडियोमेट्रिक रिजोल्यूशंस और इसका जो स्पेशल रिजोल्यूशंस है, वो अलग अलग है, जो मैंने यहाँ आपको बताया है कि जैसे 1 किलोमीटर से लेकर 10 किलोमीटर तक का हम सेंसिंग्स करने का ट्राई करते हैं। जैसे रिमोट सेंसिंग का पर्सपेक्टिव, जो अपना लाइट विजिबल जो होती है वहां से लेकर थर्मल इंफ्रारेड्स के चैनल्स होते हैं, इसमें अपने पर्टिकुलरली काफी सिलेक्टिव एप्लीकेशंस पॉइंट ऑफ व्यू हमने सेंसर्स लगाए हैं, और वो सेंसर्स यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स के पैकेज के बाहर लगाए गए हैं। और ये जो दोस्त आप देख रहे हैं वो कूलर्स हैं, तो पैसिव कूलर्स हैं, ये डीप स्पेस में देखता है। और इसका मतलब ये है कि जो थर्मल सेंसर्स है इसको -168 डिग्री सेंटीग्रेड पे जब ऑपरेट करेंगे तब हम एक्चुअली थर्मल इमेजिंग कर पाएंगे। तो इसके लिए हम इसको डीप स्पेस में देखकर इसको कंट्रोल कर कूल करते हैं अपने इंफ्रारेड डिटेक्टर्स को, वो मैं और आगे की स्लाइड में बताऊंगा। और दूसरा ये है कि जैसे हम स्कैनिंग कैसे करते हैं, तो स्पेस में जब ये स्कैन मिरर होता है तो अर्थ को लेफ्ट टू राइट, राइट टू लेफ्ट टू राइट, ईस्ट टू वेस्ट, वेस्ट टू ईस्ट करके ऐसे स्टेप बाय स्टेप्स में स्कैनिंग्स करते हैं। सिमिलरली साउंड और पेलोड है तो वो छोटे छोटे स्टेप में आगे बढ़ता है और एक एक रेक्टेंगल्स के पॉइंट ऑफ व्यू वो स्कैनिंग करके डेटा रिसीव करता है। तो जैसे यहाँ मैं दिखा रहा हूँ कि जो अर्थ से जो रेडिएशन आता है वो प्राइमरी मिरर पे रिफ्लेक्ट होके जाता है, वहां से ये स्कैन मिरर है येलो कलर का, देन दिस इज ग्रे कलर का प्राइमरी मिरर है, देन ग्रीन कलर का सेकेंडरी मिरर है, और वो सेकेंडरी मिरर से डिफरेंट बीम स्प्लिटर से तो विजिबल चैनल को, इंफ्रारेड चैनल को, स्वीट चैनल को, वाटर वेपर चैनल को बाइफर्केट करता है, और वहां पे अपने ये जो छोटे छोटे देख रहे हैं ये डिटेक्टर्स लगाए हैं।
करते हैं, और ये भी ये जो इंफ्रारेड डिटेक्टर जो है मैंने बताया कूलर के अंदर रखे हुए होते हैं, जो काफी कूल रखना पड़ता है। ये नॉर्मल टेम्परेचर पे रखते हैं और इसको -168 डिग्री सेंटीग्रेड पे रखते हैं। सिमिलरली साउंडर पेलोड के अंदर भी ऐसा है, इसमें एक एडिशनल मूविंग पार्ट है दैट इज कॉल्ड ए फिल्टर व्हील, इसके अंदर डिफरेंट थर्मल चैनल को बाइफर्गेट करने के लिए LWIR, MWIR और स्वीट चैनल को बाइफर्गेट करने के लिए ये फिल्टर्स लगाए गए हैं। और हमने अभी एट प्रेजेंट जियोस्टिंग अपने जो इंडिया के ऊपर दो लोकेशन पे 93 एंड 83 डिग्री के ऊपर हमारे दो सैटेलाइट्स रख दिए हैं, जिसका नाम है इनसेट 3D और 3DR। और ये दोनों सैटेलाइट्स को हम एक्चुअली एक पूरा अर्थ का पिक्चर्स लेने में हाफ एन आवर होता है। तो हमने क्या किया कि एक सैटेलाइट को जैसे 8 बजे स्कैनिंग के लिए रखा, दूसरे को 8:15 बजे चालू करते हैं, तो ये आधा घंटे के बाद खत्म हो जाएगा, तो 8:30 बजे हमको इसका इमेज मिलेगा और इसको 8:45 पे मिलेगा। तो इफेक्टिवली हमारे पास एवरी 15 मिनट्स पूरी अर्थ की इमेज आ जाएंगी। तो एट प्रेजेंट वी आर मॉनिटरिंग एवरी 15 मिनट्स अर्थ की जो पूरी डिस्क होती है वो ऐसे पूरी इमेज मिलती है। तो ये मैं आपको बता रहा हूँ कि कैसे एवरी 15 मिनट्स से सेटेलाइट इमेजिंग्स करके हमको देता है। तो जो मैंने पहले अभी बताया वो दैट आर द वेरियस रेडियोमीटर्स थे, डिफरेंट रेडियोमीटर्स थे जिसमें, और दूसरा अभी हम जो हमारे सैटेलाइट्स की कैटेगरी है जिसमें मेगा ट्रॉपिक, सरल, ओसन सेट, स्कैटसेट 1, वो इसमें हमने ज्यादातर स्कैट्रोमीटर्स यूज किए हैं, और इसमें से स्कैट्रो जो विच प्रोवाइड्स द विंड वेक्टर्स और वाइडली ओसनोग्राफिक एंड लैंड एंड क्रायोस्फीयर के लिए इसके जो डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट यूज किए गए हैं, सफीर, स्करब, मद्रास, ये है। एक्चुअली मेगाट्रॉपिक्स जो मिशन था वो हमने फ्रांस के साथ मिलके बनाया हुआ है। अब हम जो आते हैं, तो ये जो मैंने बताया है वो आपको डिफरेंट सैटेलाइट्स की जो एप्लीकेशंस हैं, एग्रीकल्चरल्स, काफी डिफरेंट एप्लीकेशंस जो रखी है, तो इसके बारे में आते हैं। जैसे साइक्लोन्स है, एक्सट्रीम अलर्ट्स है, एविएशंस में एडवाइजरीज है, देन रिन्यूएबल्स एनर्जी के लिए मैं आपको नेक्स्ट प्रेजेंटेशंस में बताऊंगा। तो अभी वेदर प्रिडिक्शन काफी इम्पोर्टेंट हो गए हैं, क्योंकि डिजास्टर्स भी फ्रिक्वेंसी और इंटेंसिटी दोनों बढ़ रहे हैं। तो दैट पॉइंट ऑफ व्यू आई विल गिव यू डिफरेंट आइडियाज कि आप कैसे ये सब डेटा कहाँ अवेलेबल है। आपको क्यूरियोसिटी होगी कि इसरो ने इतने मिशंस किए, इतने सैटेलाइट्स लॉन्च कर दिए, अब ये सब डेटा को यूज करना है तो कैसे यूज करना है, कैसे इसको एक्सेस करना है। तो मेनली मैं जो आपको बताना चाह रहा हूँ वो है तीन हमारी मेजर वेब पोर्टल्स है, जो मॉसडेक, भुवन और वेदास के नाम से जाना जाता है, जिसकी मैंने URL यहाँ बताई गई है। और हर एक की जो इसकी फीचर्स है वो तीनों पोर्टल्स के अलग अलग है। जैसे मॉसडेक है वो मेट्रोलॉजी एंड ओसनोग्राफी के ऊपर ज्यादातर बताते हैं, देन ये भुवन है जिसमें थीमेटिक्स एंड अलग अलग जो सेंट्रल गवर्नमेंट्स की जो ई गवर्नेंस के लिए विजुलाइजेशन ऑफ जियोग्राफिकल GIS के लिए पूरा बनाया गया हुआ है। वेदास में आपको काफी ये जो लो अर्थ ऑर्बिट्स के सैटेलाइट से इनके रिलेटेड डेटा के ऊपर आपको काफी काम करने को मिलता है। तो नाउ मैं आपको ये पूरा तीनों तो अभी नहीं बता पाऊंगा, पर जैसे मॉसडेक में अभी हम यहाँ ऑपरेट मैनेज कर रहे हैं, तो इसके बारे में आपको एक पूरी जर्नी कराऊंगा। तो मॉसडेक बेसिकली इट्स ए स्टोर हाउस फॉर स्पेस बेस्ड वेदर एंड ओशन डेटा, क्योंकि वेदर अभी काफी एक इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट हो गया है पूरा हमारे अर्थ के परस्पेक्टिव, अर्थ प्लेनेट के लिए। तो ये जो बता रहा हूँ कि 2002 ऑनवर्ड्स हमारे डिफरेंट वेदर सैटेलाइट्स हमने जो इसरो ने लॉन्च किए हैं, इसका डेटा हम यहाँ पे रिसीव करते हैं। अहमदाबाद में रिसीव होता है, बेंगलोर में होता है, हैदराबाद में होता है, और ये सब डेटा अलग अलग माध्यम से थ्रू डायरेक्ट रिसीविंग फ्रॉम द स्पेस और थ्रू द टेरेस्ट्रियल लाइन। और ये डेटा जब हम रिसीव करते हैं, जैसे हमारा डेटा रिसेप्शन लैब है वहां पे, इसको रिसीव करने के बाद हमारी एक डेटा प्रोसेसिंग लैब है,
जो वहां पे काफी हाई एंड कंप्यूटर्स हैं और वहां पे विजुलाइजेशंस के साथ डेटा मॉनिटरिंग पॉइंट ऑफ व्यू हमने पूरी अच्छी बढ़िया लैब्स बनाई हैं और डेटा को हमने एक अलग लैब में आर्काइव करते हैं, स्टोर्स करते हैं, क्योंकि आने वाले कितने सालों के लिए ये डेटा बहुत वैल्यूएबल्स हो गए हैं। तो ये डेटा हम आर्काइव करते हैं और थ्रू वेब पोर्टल्स हम इसको डिसमिनेट करते हैं। तो जो पास के मिशन थे, कल्पना, इंसेट 3, ओसंस है, अभी हमारे जो इतने ऑपरेशनल मिशन है, 3D, 3DR इंसेट के, मेगाट्रॉपिक सरल, इमेटकास्ट है जो यूरोपियन सैटेलाइट्स का डेटा मिलता है, एंड देन फ्यूचर में हम जो GI सेट है, स्कैट सेट है, ओसन सेट 3 है, देन इनसेट 3D जो सैटेलाइट है वो भी लॉन्च करेंगे। तो ये ओवरव्यू है जो हमारा मॉसडेक के रिलेटेड बता रहा हूँ। और जो वेदर सैटेलाइट से every 15 minutes में ऐसे डिफरेंट चैनल में हमारे जो स्पेक्ट्रल रेंज है, विजिबल से लेकर थर्मल इंफ्रारेड तक की जो हमारे इंस्ट्रूमेंट्स लगाए हैं, इसकी एवरी हाफ एन आवर दोनों सैटेलाइट्स में से इमेजेस मिलती हैं। और हमारा ये पर्पस क्या है कि बेसिकली ये सेंसर्स स्पेस में लगा के एसेंशियल क्लाइमेट वेरिएबल्स को डिराइव करना है। सैटेलाइट डेटा रिसीव करने के बाद जो डेटा हम रिसीव करते हैं इसमें से वेरियस पैरामीटर्स है जो बहुत ही क्लाइमेट्स वेरिएबल्स है, इसको डिराइव करना है, डिफरेंट डेटा प्रोडक्ट्स जनरेट करनी है। तो ये डेटा प्रोडक्ट्स जनरेट करके हमको बहुत ही अच्छा बेनिफिट हो रहा है सोसाइटीज के लिए। तो जो अलग अलग सैटेलाइट से जो डिफरेंट प्रोडक्ट्स बन रही है, जैसे क्लाउड मोशन, विंड वेक्टर्स है, फॉग है, सी सरफेस टेम्परेचर है, काफी सो मैनी, ये पूरी प्रोडक्ट्स की मैंने लिस्ट बताई हुई है। अलग अलग सैटेलाइट्स की अलग अलग एप्लीकेशंस हैं, जैसे मेगा ट्रॉपिक है वो जो ट्रॉपिकल रीजन्स में ह्यूमिडिटी कैसे फ्लक्चुएट करती है इसके बारे में जानकारी देता है। ओशन सेट है, स्कैट्रोमीटर्स जो है, स्कैट सेट्स से, इनसे हमको जो दरिया समुद्री की जो एक पूरा एटमोस्फियर कैसे चेंज होता है एटमोस्फियरिक ऑन द ओशन, वो इसके बारे में हमको जानकारी प्राप्त करता है। अब मैं एक थोड़ा आपको एक लोगों के माइंड में जो स्टूडेंट्स है इनके माइंड में रहता है कि ये फोरकास्ट कैसे जनरेट होता है। सैटेलाइट डेटा मैंने बताया कैसे रिसीव करने के बाद जो डेटा आता है इसके अंदर हम 3D जैसे ग्रीड होती है, ग्रीड पूरी अर्थ को ऐसे 3D ग्रीड में बांट देते हैं तो एक क्यूब बन जाता है। तो वो क्यूब की एक साइज के मुताबिक जैसे एटमॉस्फेयर के अलग अलग लेयर्स हैं उसके ऊपर और इसका एरिया जो फ्यू किलोमीटर बाय फ्यू किलोमीटर का ऐसा एक क्यूब बना देते हैं और ये क्यूब के अंदर जो इसके ऊपर डिफरेंट पैरामीटर्स है जैसे रफली 10 पैरामीटर्स है जो टेम्परेचर, प्रेशर, ह्यूमिडिटी, विंड डायरेक्शन, विंड स्पीड, रेडिएशन, ये सब हमारे जो बहुत ही हाई कॉम्पिटिशनल कंप्यूटर्स है लाइक ए सुपर कंप्यूटर टाइप के कंप्यूटर्स होते हैं इसके अंदर ये इंफॉर्मेशन हम फीड करते हैं। और जो सैटेलाइट की भी इमेज आती है इसको भी इन ग्रिड के डेटा को लीड करके इनिशियल कंडीशन जो एंसेंबल्स होते हैं वो फीड करके कंपटीशन स्टार्ट करते हैं। तो जैसे यहाँ बताया गया है कि एवरी 16 सेकंड्स के लिए ये जो क्यूब होता है हमारा जो कंप्यूटेशन क्यूब है इसको मूव करते हैं और इसका कितना एक कंप्यूटेशन करने के लिए मोर देन 100 बिलियन पर टाइम स्टैम्प, जो 60 सेकंड्स के लिए मोर देन 100 बिलियन कंप्यूटेशन करना पड़ता है और इसके ऊपर से हमारा वेदर जो डिफरेंट मॉडल्स है और वेदर फोरकास्ट जनरेट होता है। ये एक्चुअली एक प्रोसेस है जो मैंने आपको एक आइडिया देने के लिए बताया कि बेसिकली हम डेटा ऑब्जर्व करते हैं थ्रू सैटेलाइट्स, देन डेटा एसिमिलेशंस बोलते हैं, ये जो मैंने बताई पूरी प्रोसेस इसको डेटा एसिमिलेशंस बोलते हैं और इसके बाद इसका आउटपुट जनरेट होता है। तो जैसे जैसे ये इनिशियल कंडीशन में हम फोरकास्ट जनरेट करते हैं बाद में जो सैटेलाइट की इमेज आती है वो इन फीड करके एनालाइज करते हैं और इसमें कोई करेक्शंस और डेविएशन है
तो इसको वो मॉडिफाई करके हम जनरेट करते हैं। तो ये एक मैंने बेसिक साइंस बताया कि ये फोरकास्ट कैसे जनरेट होता है। तो ऐसे यहाँ पे हमारा ये जो स्पेसिफिकेशन सेंटर है वहां पे हम डेली ये पूरे इंडिया के ऊपर वेदर फोरकास्ट जनरेट करते हैं, और ये पूरी टेक्नोलॉजी जो है वो IMD को हमने हैंडओवर कर दी है। बेसिकली हमारे जो साउथ ये जो हमारे इंडियन रीजन में IMD इज द ऑथोराइज्ड एजेंसी है, जो वही वेदर के रिलेटेड पूरी जानकारी गवर्नमेंट्स और नॉर्मल पीपल को देती है। बट इसके बैकग्राउंड्स में जो इसरो के सैटेलाइट्स है और इनके जो डिफरेंट मॉडल्स और जो टेक्निक्स डेवलप हुई है वो स्पेसिफिकेशन सेंटर में डेवलप हुई है और IMD के साथ प्रोजेक्ट में वो इनको हैंडओवर करती है। बट हम एक्सपेरिमेंटल बेसिस पे अभी भी यहाँ पे हमारे मॉडल्स को इम्प्रूव कर रहे हैं और डेली हम इसके ऊपर काम कर रहे हैं। तो इस हिसाब से हमने ये जो डिफरेंट सिटीज का और इंडिया के जो भी लोकेशंस पे आप क्लिक करोगे वहां का ये वेदर आपको मिल सकता है, जिसमें ह्यूमिडिटी, कितना रेन, टेम्परेचर, विंड स्पीड, विंड डायरेक्शंस ये अवेलेबल है मॉसजेट में, जो मैं आपको बताऊंगा। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ एक थोड़ा जो अभी काफी आपने फील किया होगा तोकते साइक्लोन्स को, तो इसके बारे में ये जानकारी देना चाहूंगा कि साइक्लोन की जो फ्रीक्वेंसी है वो डे बाय डे अभी बढ़ रही है। जैसे देखो 2007 में 3 साइक्लोन आए थे, 18 में 7 आए, 19 में 8 साइक्लोन आए, और जो सिवियरिटी ऑफ द साइक्लोन वो भी काफी इंक्रीज हो रही है। सो फ्रीक्वेंसी एंड द सिवियरिटी ये दोनों चीज अभी बढ़ रही है, तो इनके पीछे काफी हमारा जो एनवायरमेंट डिस्टर्ब हुई, अर्थ की जो हमारी मदर अर्थ है उसको काफी चोट पहुंची है, क्योंकि हमारा जो ह्यूमन एक्टिविटीज है वो काफी ये बढ़ गई है, तो इसके कारण हमारी इकोसिस्टम में भी काफी बदलाव आए हैं। और आप यहाँ एक देखेंगे कि जो अरेबियन सी में ज्यादातर एक साइक्लोन आता है ईयर में, और बे ऑफ बंगाल में जनरली फ्रीक्वेंसी 5 साइक्लोन्स की है पर ईयर। फिर आपको एक ये भी बताऊंगा कि जैसे साइक्लोन का नाम कैसे देते हैं, तो इसके बारे में हमारा जो साउथ जो एशिया पैसिफिक है वहां पे IMD दिल्ली जो है वो एजेंसी है, वो रीजनल एजेंसी है, तो इसके सब करस्पॉन्डिंग ये रीजन जितने हैं अपने सराउंडिंग्स इन इस इंडिया के आजू बाजू, जैसे कि बांग्लादेश, ईरान, मालदीव, म्यांमार, ओमान, पाकिस्तान, कतार, सऊदी अरेबिया, ये सब कंट्री से हम एक 13 लिस्ट का टेबल मांगते हैं और हर एक कंट्री को अल्फाबेटिकली इसको अरेंज किया जाता है टेबल में, और ये हर एक टेबल का टेबल 1, 2, 3 करके 13 टेबल की लिस्ट मांगी जाती है। और जैसे जो पहला साइक्लोन आता है इसका नाम निसर्ग, जो ऑलरेडी आ चुका है, गति है, निवार है, बुरेवी है, तो बुरेवी का नाम मालदीव से दिया है, तो जैसे मालदीव से अलग अलग जो साइक्लोन के लिस्ट दिया है 13 इसकी एक बताया गया है। तो जैसे अभी हमारे वहां तोकते आया था तो वो जो नाम था म्यांमार से दिया गया है, क्योंकि बुरेवी के बाद तोकते आया था, तोकते के बाद अभी जो ओमान का यास साइक्लोन जो बे ऑफ बंगाल में आया, अभी नेक्स्ट साइक्लोन जो आएगा क्योंकि M के बाद O के बाद P है, तो पाकिस्तान का जो नाम दिया गया है गुलाब, तो अभी जब भी जब हमारे बे ऑफ बंगाल और अरेबियन सी में साइक्लोन आएगा तो इसका नाम रखा जाएगा गुलाब, बाद में शाहीन, बाद में जवार, तो ये साइक्लोन का नाम पहले से ऑलरेडी प्री डिफाइंड किए जाते हैं। तो एक बात ये आपको थोड़ी बताना चाहता है, जैसे अभी आप देखेंगे स्पेस में से जब हम सैटेलाइट की इमेजिंग करते हैं तो ये देखो ये जो अमेरिकन रीजन्स में एक साथ 3 साइक्लोन्स बने हुए थे, इसका एक फोटोग्राफ्स है, बहुत सुंदर फोटोग्राफ्स है। फिर ये आप देखेंगे कि इस इंडिया के आजू बाजू के रीजन में अभी तक जितने भी हमारे पास रिकॉर्ड्स है इसमें से कितने साइक्लोन्स आए और इनकी कैसी ट्रेजेक्टरीज थी इसके बारे में आइडिया दिया गया है। और ये जो टेबल बताते थे कि पहले लैक्स ऑफ पीपल साइक्लोन से मर जाते थे, इनकी डेथ होती थी,
तो आप देखेंगे ये काफी डेडलीस्ट साइक्लोन की लिस्ट है जिसमें इंडिया में भी काफी डेथ हुई थी, जो आप देखेंगे बांग्लादेश में हुई थी, कोरिंगाम में हुई थी, बे ऑफ बंगाल में 300,000 लोग मर गए थे, और ये काफी लिस्ट है इसके बारे में। सो साइक्लोन का प्रिडिक्शंस करना और इनके बारे में पहले से जानकारी पहचानना, वो हमारा मेन मकसद है। तो आप यहाँ मैं बता रहा हूँ कि जैसे एक स्कैटसेट नाम का हमारा जो सैटेलाइट है जिससे हम साइक्लोजिनेसिस बोलते हैं, तो साइक्लोन बनने से 4 या 5 दिन पहले हम इसको डिटेक्ट कर लेते हैं कि ये रीजन में अभी साइक्लोन बनने वाला है। तो इस हिसाब से हम पहले से ही इसका जो मॉडल्स रन करके और सैटेलाइट डेटा को एनालिसिस करके प्रिडिक्शंस करना चालू कर देते हैं। और ये जो डिफरेंट इंटेंसिटी ऑफ जो साइक्लोन के अंदर कैसे 3 डायमेंशनल व्यू दिया गया है, और ये मैं क्यार साइक्लोन के बारे में कैसे ये मूव हुआ, इसकी इमेजरीज हैं, इसकी इंटेंसिटी कैसे वेरी होगी ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम, और इसका जो सी पावेडन्स रूट है, ये जो ग्रीन पिंक कलर का बता रहा है वहां पे सीप को हटाया जाता है कि भी ये साइक्लोन ऐसे ऐसे ये आने वाले दिनों में ऐसे मूव होगा, तो ये ह्यूमन के लिए काफी बेनिफिट होगा। अभी तक के हमने जो साइक्लोन्स के डिफरेंट लीड ली है, जैसे साइक्लोजिनेसिस प्रिडिक्ट करते हैं, तो वो ज्यादातर एवरेज हमने 78 आवर्स पहले हम डिटेक्ट कर लेते हैं कि अभी यहाँ ये रीजन में साइक्लोन बनेंगे। ये जैसे ऑलमोस्ट 10,000 लोगों की जान बचाई थी जो साइक्लोन तमिलनाडु में जो आया था साइक्लोन वर्धा, इसके बारे में एक न्यूज का ये है। तो एक 2020 में जो डिफरेंट जो साइक्लोन्स आया था इसका लिस्ट है, वो कैसे कैसे इनका ट्रैक प्रिडिक्ट किया गया था और साइक्लोन ने कैसे इसको मूव किया था और सी टू लैंड फॉल कैसे हुआ था। अभी जैसे आपने ये मेहुल जी ने बताया काफी अच्छी तरह से कि जो ये साइक्लोन्स के सैटेलाइट इमेजेस हैं वो कैसे दिखते हैं, एवरी इफेक्टिवली एवरी 15 मिनट्स हमारे पास जो आते हैं, और इसका जो ट्रैक है इंटेंसिटी के साथ कौन सी डायरेक्शन में जा रहा है वो हमने प्रिडिक्ट किया, जैसे तौक्ते और यास के बारे में मैंने बताया है। तो ये जो बात बताई मैंने साइक्लोन्स के रिलेटेड और साइक्लोन्स से हमारे कॉमन मैन को कितना एडवांस में इंफॉर्मेशन मिल जाने से इवैक्यूएशंस का प्लान गवर्नमेंट को करने में बहुत ये सब एप्लीकेशंस यूजफुल होती है। अभी एक मैं आपको जो दूसरी एप्लीकेशंस बताने जा रहा हूँ दैट इज कॉल्ड रीप करण। तो ये रीप क्या होता है, बेसिकली ये एक स्ट्रॉन्ग इनवर्ड फ्लो होता है, नैरो चैनल्स बन जाती है समुद्र में, आप देखेंगे तो ये वेव्स होते हैं इसके बीच में ऐसे ब्रेक होती है, ये आप देखेंगे तो इनवर्ड काफी स्ट्रॉन्ग फ्लो जनरेट होता है, और वो जो स्ट्रॉन्ग फ्लो होता है इसमें अच्छे से अच्छा स्विमर भी इसके अंदर खींचा जाता है और वो इनकी डेथ हो जाती है। और साइक्लोन से जो लोग जितने लोग इंडिया में नहीं मरते इनसे ज्यादा लोग अभी रिप एक्टिविटीज से लोगों की डेथ ज्यादा हो जा रही है, तो इसके ऊपर भी हम काफी काम कर रहे हैं और इसके ऊपर हमने काफी अच्छी एप्लीकेशंस डेवलप की है, काफी टेक्नोलॉजी डेवलप की है, हमारे जो इसरो के साइंटिस्ट हैं इसमें काफी काम किए हैं। तो आज की तारीख में हमने अराउंड 175 बीचेस है इंडिया की, वो हम इसके बारे में इसका फोरकास्ट करते हैं कि कहाँ पे रिप करंट डेवलप होगा, ताकि जो नॉर्मल टूरिस्ट पीपल है जो बीच के ऊपर घूमते हैं या सर्फिंग करते हैं बीच के अंदर, इसको अलर्ट किया जाए और इनकी जान बचाई जाए। तो मैं ज्यादा डिटेलिंग में नहीं जाऊंगा, बट इसके बारे में ये वो पोर्टल अपने जो मॉसजेक के पोर्टल में ही यहाँ पे इंफॉर्मेशन डिसेमिनेट होती है आने वाले नेक्स्ट 3 डेज के अंदर कहाँ कहाँ रिप करने करंट बनने की संभावना है वो बताई गई है, और इसकी क्या कब कितने बजे इसकी इंटेंसिटी क्या होगी, इसका रिस्क कितना होगा ये भी बताया गया है। देन नाउ कमिंग टू अनदर, जो अभी आज देखें आजकल आप बहुत फेस करते होंगे कि कई जगह पे लोकल हैवी रेन हो जाते हैं, जैसे मुंबई जैसे सिटीज में है, अहमदाबाद है, दिल्ली है, वहां पे काफी
एक्सट्रीम इवेंट्स होने लगी है, हैवी रेन हो जाता है, तो ये एक्सट्रीम हीट वेव्स होते हैं, कोल्ड वेव्स होते हैं, हैवी रेन्स होते हैं, ये इवेंट्स की जो इंटेंसिटी है आप देखेंगे तो डे बाय डे बढ़ती जा रही है, तो इसका प्रिडिक्शंस भी करना अभी बहुत ही जरूरी बन गया है। तो इसके बारे में भी हमने एप्लीकेशंस डेवलप की है कि जो वेदर सैटेलाइट से जो डेटा आता है इसको प्रोसेस करके, तो जैसे आने वाले नेक्स्ट 48 आवर्स में कहाँ पे हैवी रेन होगी, ये इसके बारे में आपको अंदाज दिखाता है। और ये आप देख सकते हैं कि जहाँ जहाँ रेड एरिया है वहाँ पे काफी इंटेंस हैवी मात्रा माने काफी मात्रा में बारिश गिरेगी, तो ये सब चीज आप यहाँ से देख सकते हैं। तो ये पुराने जैसे 2020 में जो अगस्त में गुजरात में काफी हैवी रेन हुई थी, इसका ये सैटेलाइट इमेजेस हैं। देन देखेंगे मुंबई, विशाखापट्टनम और कलकत्ता में लास्ट ईयर कैसे भारी बारिश हुई थी, इसके बारे में ये सैटेलाइट इमेज का आपको व्यू दिया गया है। तो दैट वाज मैंने जो बताया वो हैवी रेन के बारे में था। ये जो है एक हीट वेव, हीट वेव की कंडीशंस भी आप देखेंगे कि नंबर ऑफ डेथ जो हीट वेव से हो रहा है वो भी काफी बढ़ता जा रहा है। तो आप देखेंगे अक्रॉस द ग्लोब कितनी डेथ होती है, एक तो ये इसका फिगर्स है। तो अभी हीट वेव प्रेडिक्शंस करना भी बहुत जरूरी बन गया है। तो जैसे आप देखेंगे मॉस्डेक के ऊपर हीट वेव आने वाले दिनों में कैसे कहाँ पे कितना जगह पे हीट वेव रहेगा, इसके बारे में एप्लीकेशंस बनाई गई है। सिमिलरली जब ठंड होती है तो वहां पे कोल्ड वेव भी आता है, तो एक कोल्ड वेव कहाँ कहाँ बना रहेगा इसके बारे में भी एक फोरकास्टिंग टेक्निक्स डेवलप की है। दूसरा अभी आपको जो एक केदारनाथ का आपको याद होगा जैसे 2013 में हुआ था, उस टाइम पे क्लाउड बस्ट की भी इवेंट्स काफी बनती रहती है पर्टिकुलरली वेस्टर्न हिमालयन रीजन्स में। तो इसके बारे में भी आपको ये बताएगा कि जो कहाँ पे क्लाउड बस्ट होने की प्रोबेबिलिटीज है, तो वो सैटेलाइट डेटा से हम डिराइव करके इसका अलर्ट्स जनरेट करते हैं, और इसमें से कितना एरिया कवर होगा, एग्रीकल्चरल एरिया कितना है, कितना फॉरेस्ट है, कितना ह्यूमन एरिया वो क्लाउड बर्स्ट होने से इफेक्ट होगा, इसके बारे में भी अनुमान लगाते हैं। फिर एक बहुत ही बढ़िया एप्लीकेशंस हमारे इसरो के साइंटिस्ट ने बनाई है, जो डिफरेंट मॉडल है जिसको कैम मॉडल बोलते हैं, कम्युनिटी एटमॉस्फेरिक मॉडल, इसका यूज करके और सैटेलाइट्स का जो डेटा अवेलेबल है इनसे हम आने वाले मॉनसून का प्रिडिक्शंस करते हैं। जैसे ये 2020 का प्रिडिक्शंस किया था पूरे 4 महीनों के लिए, और एवरी वीक में वीकली इसको बाइफर्केट करते हैं। तो इस साल भी हमारा 2021 में कैसा मॉनसून रहेगा, कौन सी एरिया में ज्यादा बारिश रहेगी, जो एवरेज बारिश होती है इनसे ज्यादा कैसे रहेगी, और कहाँ पे कम रहेगी, इसका एक पूर्वानुमान हम करते हैं। फिर मैं आपको अभी ये जो बता रहा था वो मेट्रोलॉजिकल एप्लीकेशंस पॉइंट ऑफ व्यू डिफरेंट एप्लीकेशंस मैंने बताए। अब मैं आपको थोड़ा आइडिया देना चाहूंगा कि ओसनोग्राफी बोलते हैं, जिसे ओएसएफ बोलते हैं, ओसन स्टेट फोरकास्ट, क्योंकि समुद्र हमारे जो वेदर के लिए बहुत ही मेजर रोल प्ले करता है, क्योंकि वो ही कॉन्ट्रीब्यूट करता है अपने वेदर के लिए। तो इसके बारे में इसकी अलग अलग एप्लीकेशंस है, जिसमें जैसे बताया साइक्लोजिनेसिस है, फिशरीज है, नेवी के लिए है, जो शिप रूटिंग है, देन मरीन एनर्जी के लिए है, क्लाइमेट जो अल नीनो और इसके बारे में इसकी एप्लीकेशंस डेवलप की है, और हमारे नेशंस के लिए काफी अलग अलग एप्लीकेशंस भी हमने डेवलप किए। इसके बारे में मैं आपको मैं थोड़ा आइडिया दूंगा कि कैसे हम इसके ऊपर काम कर रहे हैं। तो जैसे ये शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया है, तो इनकी काफी शिप्स दरिया में चलती हैं, और आने वाले 72 घंटे में नेक्स्ट 72 आवर्स में हमारा वेदर कैसे दरिया में कैसे वेदर
फ्लक्चुएट करेगा या कैसा रहेगा इसका पूर्वानुमान हम डेवलप करते हैं यूजिंग अवर सैटेलाइट्स, जो वेदर सैटेलाइट्स हैं, इसकी जो इमेजेस आती है इससे हम पूरा प्रिडिक्शंस करते हैं, इसमें कितनी वेव हाइट रहेगी, वेव पीरियड कितना रहेगा, विंड स्पीड कितनी रहेगी, सी लेवल एनोमली माने रहेगी, सी सरफेस करंट्स कितना रहेगा, टेम्परेचर कितना रहेगा, तो इससे पूरा वो लोग अपना रूट सीप का ऑप्टिमाइज करने में बहुत फायदा मिलता है। एक और बहुत ही बढ़िया एप्लीकेशंस हमारे साइंटिस्ट ने डेवलप की है कि जो दैट इज कॉल्ड ए पोटेंशियल फिशिंग जोन, PFZ बोलते हैं, और वो अभी ऑपरेशनली काफी थ्रू अवर इनकोइस जो इंटरनेशनल सेंटर फॉर ओशनिक इंफॉर्मेशन है, इसके थ्रू ये डे टू डे फिशर्समैन को बहुत ही यूज हो रही है। इसमें हम जो सैटेलाइट्स की इमेज रिसीव करते हैं और इसके अंदर जो सी सरफेस टेम्परेचर है, देन क्लोरोफिल है, वो ये सब का नॉलेज का डोमेन यूज करके हम कैसे एडीज की करंट कैसे है और थर्मल फ्रंट्स कहाँ कहाँ है, इसका कॉम्बिनेशन करके पूरी एक फोरकास्टिंग जनरेट करते हैं कि कहाँ पे मैक्सिमम फिश रहने की प्रोबेबिलिटीज है। तो ये हिसाब से आपको बताएगी कि ये रीजन में ये टाइप की डिफरेंट टाइप की स्पीसीज जो फिश में है, वो टूना है, कैटफिश है, स्क्वीड्स है, वो कौन से लोकेशन पे ज्यादा मात्रा में मिलेगी, वो एक ऑपरेशन किया गया है। और इससे जो अपने फिशरमैन होते हैं इनके टाइम और फ्यूल में बहुत ही फायदा हुआ है, और फिशरमैन को थ्रू अवर सैटेलाइट्स SMS के थ्रू थ्रू स्पेस, क्योंकि दरिया में तो इंटरनेट नहीं मिलता है, तो वहां पे भी थ्रू अवर सैटेलाइट से SMS भेजे जाते हैं और इनको बताया जाता है कि ये लोकेशन पे ये टाइप की फिशेस मिलने की बहुत संभावना है। तो एक वन ऑफ द बेस्ट एप्लीकेशंस ह्यूमन के माने फिशर्समैन के लिए मैंने बताई आपको। फिर आपको मैं अभी ले चलता हूँ डिफरेंट जो रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर हमको अभी काम करना पड़ेगा, क्योंकि हमारी इकोसिस्टम्स को बैलेंस करना है, काफी एनवायरमेंट पॉल्यूशन, जैसे मेहुल डॉक्टर मेहुल पंड्या ने बताया कि जब लॉकडाउन लगने से कितना क्लीन हमारा एनवायरमेंट हो गया था, तो जितना अभी रिन्यूएबल एनर्जीज पे हम कैसे पोटेंशियल्स है इसके बारे में हम काम कर रहे हैं। तो जैसे सोलर रेडिएशंस इंडिया में कहाँ कहाँ सोलर पैनल लगाने से और कैसे, तो हमारे वेदास ने इसके बहुत ही बढ़िया एप्लीकेशंस डेवलप की है कि पूरे साल में फोरकास्ट करते हैं कि कौन से रीजन में मैक्सिमम सोलर एनर्जी मिलेगी और कैसे वहां पे जो बादल ज्यादातर कई रीजन में मैक्सिमम टाइम बादल ज्यादा रहते हैं, तो इनसे लिए एक सोलर कैलकुलेटर बनाया है, वो वेदास पे अवेलेबल है, आप डाउनलोड करके आप अपने पर्सनल यूज के लिए भी कर सकते हैं, जहां से आप ये आपके लोकेशन पे कौन कितने एंगल पे सोलर पैनल लगाएंगे तो मैक्सिमम आपको सोलर एनर्जी मिल सकती है, क्योंकि आपके आजू बाजू में हाई राइज बिल्डिंग है तो वहां पे आपके बिल्डिंग पे कितना इफेक्ट पड़ेगा, इसका बहुत ही बढ़िया एप्लीकेशंस है ये सोलर कैलकुलेटर करके। तो वो रूफटॉप सोलर एनर्जी पे आपको आइडिया देता है। सिमिलरली ऑफशोर विंड, जैसे विंड एनर्जी है दरिया में काफी पवन रहता है, तो इसके बारे में भी एक पूरा पूर्वानुमान करके आप डिफाइन कर सकते हैं कि ये जगह पे पवन चक्कियां लगाएंगे तो आपको बेनिफिट्स होंगे। Then these are the onshore and oceans wave. Then एक बढ़िया application है कि ocean wave power, जो दरिया में तरंगे बनती है, इनसे हम कैसे energy generate कर रहे हैं इसके ऊपर भी study कर किया जा रहा है, और इसके बारे में काफी पूर्वानुमान करके कहाँ कहाँ पे वो चीज को यूज करके एनर्जी प्रोड्यूस कर सकते हैं इसके बारे में बताया गया है। ये सारे पूरा मैप एनर्जी मैप्स ऑफ इंडिया करके ये वेदास करके हमारा जो तीसरा पोर्टल है वहां पे अवेलेबल है, और आप जब सर्फिंग करेंगे तो इसके बारे में भी आपको आइडिया ले जाएंगे। ये मैं जो आपको एक पूरा आइडिया दे रहा हूँ कि यहाँ पे कैसे हमारे काम कर रहे हैं, ये अभी जो एंड में आता हूँ कि हमारा फ्यूचर मिशंस जो अभी आने वाले टाइम में करने वाले हैं
बहुत ही बढ़िया सैटेलाइट्स है, जीआई सेट्स, वो हाइपरस्पेक्ट्रोग्राफी से काफी हम इसमें डिटेलिंग निकाल पाएंगे, काफी एक्यूरेटली हम वेदर्स और जो रिसोर्स मैनेजमेंट कर पाएंगे। उस एक नेक्स्ट अपकमिंग मिशन है जो ओशनसेट 3 है, जैसे मैंने पहले बताया कि ओशनसेट 2 और स्कैटसेट्स के रिलेटेड काम आएंगे। इसमें डिफरेंट एप्लीकेशन है, ओशन एप्लीकेशन, एटमोस्फियरिक, लैंड एप्लीकेशन, क्रायोस्फीयर, इसमें काफी काम आएंगे। मैंने थोड़े ही टॉपिक्स को कवर किया है, बहुत सारे टॉपिक्स है बट टाइम कम है, इसलिए हम थोड़ा सिलेक्टिव टॉपिक्स को सिलेक्ट करके आपको बताने का ट्राई किया है। हाँ, ये सबसे बहुत ही इम्पोर्टेंट स्लाइड है आप सबके लिए कि भाई इसरो में आउटरीच प्रोग्राम है, कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम चल रहा है। कि जैसे हमारे दो टाइप के आउटरीच प्रोग्राम है, एक नेशनल और इंटरनेशनल है, और नेशनल के अंदर दो टाइप के हैं, स्मार्ट एंड ट्रीज करके दो प्रोग्राम है जो हमारे अहमदाबाद में चल रहे हैं, और एक सिस्टेप करके इंटरनेशनल प्रोग्राम है जिसमें बाहर के इंटरनेशनल स्टूडेंट्स आके काम करते हैं। और जो स्मार्ट और ट्रीज में तीन टाइप की ट्रेनिंग चल रही है, रिसर्च बेस्ड है, ट्रेनिंग बेस्ड है, और आउटरीच प्रोग्राम की ट्रेनिंग देते हैं। और जो रिसर्च ट्रेनिंग है वो लॉन्ग टर्म रहती है, ज्यादातर 3 से 9 महीने के लिए रहती है, और शॉर्ट टर्म जो ड्यूरेशन के लिए वो ट्रेनिंग प्रोग्राम रहती है। ये लैब का हमारा इमेज का पिक्चर्स बता रहा हूँ। आजकल ये लॉकडाउन के कारण ज्यादातर ऑनलाइन ट्रेनिंग चल रही है, पर जैसे ये लॉकडाउन वगैरह कम हो जाएगा और ऑफलाइन होगा, तब हम हमारे यहाँ कैंपस में आके ये फैसिलिटीज का यूज करके, सेटेलाइट का डेटा का यूज करके अपना रिसर्च और आपका जो एरिया ऑफ इंटरेस्ट है इसके ऊपर आप काम कर सकते हैं। जो मैं आप गणपत यूनिवर्सिटी और ये जो अपने MUIS है, मेहसाणा अर्बन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस का, जो लोगों को बताना चाहूंगा कि एक रिस्पॉन्ड करके हमारा स्पेस एप्लीकेशन सेंटर में प्रोग्राम्स चल रहा है। आप हमारी वेबसाइट पे जाएंगे www.sec.go.in/respond, वहां पे पूरी डिटेलिंग है। ये बहुत ही आपके लिए फायदे वाली चीज रहेगी कि इसरो और एजुकेशनल इंस्टीट्यूट कैसे कोलैबोरेटिवली मिलके काम कर सकते हैं, और ये जो डेवलपमेंट जो रिसर्च जो है टू कैरी आउट द क्वालिटी रिसर्च एंड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स, ये इसके ऊपर आप बताया है मैंने। सो आवर एम जो पूरे अर्थ को देख के और इसके अंदर फ्यू मीटर से लेकर किलोमीटर से सब मिलीमीटर मीटर तक हम ये सैटेलाइट्स इमेज जनरेट करते हैं। और आज तो अभी जो बिग डेटा और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जमाना आ गया है, तो ये पूरा डेटा जो हमारे पास अभी तक रिसीव हुआ है इसके हम यूज करके क्लाइमेट चेंज, बायोडाइवर्सिटी, वाटर सिक्योरिटीज, क्लीन एयर, एनवायरमेंट के ऊपर हम काम कर सकते हैं। सो बेटर ऑब्जर्वेशन, बेटर अंडरस्टैंडिंग एंड ग्रेटर प्रिडिक्शन, दैट इज अवर एम। और इसके साथ जैसे कल जोशीपुरा साहब ने जो बताया था कि जो प्रोफेसर पिशारोटी का जो था कि यत्र विश्वम भवति एक निडम, वेर द एंटायर वर्ल्ड इज अ सिंगल नेस्ट, हमारी जो अर्थ मदर अर्थ है एक पूरा माला है, घोंसला है, और इसको हम सबको मिल के बचाना है। सो वी हैव टू, इस साल का जो एनवायरनमेंट डे, जो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे था कल, इसका जो थीम था रिक्रिएट, रीइमेजिन एंड रिस्टोर। सो आवर फोकस इज टू रिवर्सिंग द डिग्रेडेशन ऑफ द आवर इकोसिस्टम। ओके, सो फिर विद दिस बेस्ट विशेस ऑन वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे, थैंक यू वेरी मच। एंड मैं आप ग्रेटफुल टू द गणपत यूनिवर्सिटी और डॉक्टर अमित परीख, डॉक्टर दिगेश पटेल एंड पूजा मिश्रा, काफी जितने लोगों ने, और हमारे वेब मास्टर्स है जिन्होंने ये पूरा टेलीकास्ट वेबिनार पे मेरे को अलाउ किया, इसके बारे में तहे दिल से मैं सबका धन्यवाद करता हूँ। अब मैं क्वेश्चन आंसर्स लेने के लिए रेडी हूँ, ओवर टू यू मैम। Thank you so much, sir, for giving detailed information about the weather forecasting, remote sensing, then cyclones. It was really wonderful, and also giving the career opportunities to our students, sir. You actually made us enlightened. So there are a couple of questions. So the first one is, why aren't the high resolution images updated on Bhuvan 2D and 3D sites?
The map on those sites is an old one and not an updated one. Kato said 3 images have a superb resolution. Then why aren't those images updated on Bhuvan 2D and 3D sites, just like Google Earth? It is asked by some Dhruv Nayak. Okay, good. Actually, recently, the data dissemination policy, that is metrological, this data, जो सैटेलाइट्स डेटा है इसको कॉमन मैन को लिए अवेलेबल अभी तक रिस्ट्रिक्टेड था क्योंकि इनके एप्लीकेशंस और इनके यूजेसिस के साथ मिसयूज भी होना वो काफी ये था. तो अभी गवर्नमेंट ने एक नई पॉलिसी लेकर आ रही है और इन वो पॉलिसी के तहत अभी आपको लेटेस्ट अपडेटेड जहां जहां अलाउ करेगी गवर्नमेंट वो डेटा आपको भुवन मॉस्टेक और वेदास के पोर्टल पे अवेलेबल मिलेगा क्योंकि इसमें स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू और सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू भी गवर्नमेंट अभी तक इन्होंने रिस्ट्रिक्टेड रखी थी. तो एक नया फॉर्मेट बन गया है. तो रिसेंट नाउ आने वाले कपल ऑफ मंथ्स में आपको इनका बेनिफिट मिल सकता है. ओके सर, थैंक यू सर. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज एक्टिव और पैसिव रिमोट सेंसिंग टेक्नोलॉजी इज मोर यूजफुल फॉर गैदरिंग मैट डेटा. सो व्हिच सेंसर्स आर कॉमनली यूज्ड? हाँ, देर आर एक्चुअली अवर जैसे मैंने बताया ना कि एक्टिव सेंसर्स में तो ज्यादातर हम रडार रखते हैं जैसे स्कैट्रोमीटर्स हैं. अभी जैसे आने वाले मैंने बताया नहीं बट नासा एंड इसरो का एक जॉइंट प्रोग्राम चल रहा है. अभी निसार करके सैटेलाइट्स भी लॉन्च होगा कपल ऑफ ईयर्स में और इसमें भी हमने एक्टिव सेंसर्स रखे हैं. और मैंने जो अभी आज प्रेजेंटेशंस में बताया है वो ज्यादातर पैसिव सेंसर्स था जो अपना रेडियोमीटर्स था और जो सीसीडी पेलोड्स थे. तो वो और जैसे वो हर एक की एप्लीकेशन बेस्ड है. हम एक्टिव सेंसर्स भी रख सकते हैं पैसिव सेंसर्स भी रख सकते हैं बट हमारा मकसद क्या है वो पर्टिकुलर सेटेलाइट बनाने का जो मकसद है उसके करस्पॉन्डिंग हम सेंसर सिलेक्ट करते हैं. इसके लिए कमिटी प्रपोजल्स रखती है और वो चीज को यूज करके हम सेंसर्स रखते हैं. अब बात आती है कि पैसिव डिटेक्टर्स कौन होते हैं एक्टिव कौन होते हैं. तो वो भी डिपेंड्स ऑन द कौन सी स्पेक्ट्रल वेवलेंथ में आप डेटा को एक्यूमुलेट करना चाहते हैं. जैसे विजिबल रेंज है इंफ्रारेड है स्वीर है. तो सिमिलरली पैसिव के अंदर भी इसकी माइक्रोवेव सब मिलीमीटर वेव के अंदर आप इसको क्या यूज करना चाहते हैं वो रहता है. ओके सर. सो नेक्स्ट क्वेश्चन इज कैन वी प्रेडिक्ट अर्थक्वेक एज अर्ली एज साइक्लोन? नॉट एट ऑल. अभी नहीं कर सकते हैं अर्थक्वेक बट ये जैसे मेहुल डॉक्टर मेहुल ने बताया एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज इन्होंने बताया कि अपने बाल के बराबर जब जमीन में बदलाव आता है और इसको डिटेक्ट करेंगे तो जैसे निसार करके एनआईसार करके जो हमारा नासा और इसरो का जॉइंट कोलैबोरेटिव मिशन बन रहा है वो सैटेलाइट जब लॉन्च करेंगे तो इससे हम ये तरह की अलग अलग एप्लीकेशंस के ऊपर काम करेंगे कैसे डेटा आता है और उसके अंदर हम बट प्रिडिक्शन करना अभी तो मेरे हिसाब से नहीं. इस साइक्लोन की तरह अर्थक्वेक प्रिडिक्शन करना अभी हमारे पास कैपेबिलिटी नहीं है. ओके सर. Sir, there are 2 questions. One is from student Darshan Gohil and one is from one of our panelists, sir. So first I will take the question of our student. Sir, it is in Gujarati, so may I? Sure. Yeah. Sir, he is writing that હું BSc TY Physics માં છું અને મારું લક્ષ્ય ઇસરો માં જ કામ કરવાનું છે અને તેમાં એન્ટર થવા માટે એક રસ્તો જાણું છું એ છે ICRB exam. એના પરથી મને તેમાં કયા વિષયમાં એક્ઝામ દેવી અને માર્ગદર્શન આપો અને હું એન્ટર કેવી રીતે થઈ શકું આની અંદર. જો સૌથી પહેલા તો હું એમને એવું કહીશ દર્શનજીને કે ડુ હાર્ડવર્ક. બીએસસી કર્યું છે હોપફુલી તમે ઇન્ટરેસ્ટ હોય તો માસ્ટર્સ કરો પીએચડી કરો કારણ કે ઇસરોની અંદર તમે જ્યારે એની જે રિક્વાયરમેન્ટ આવતી હોય છે એવી સર્ટન જેસે જેવી રીતે પ્રોજેક્ટ નવો આવે તો એને કરસ્પોન્ડિંગ મેન પાવરનું રિક્રુટમેન્ટ થતું હોય છે અને એ ઓવર એ પીરિયડ ઓફ ટાઈમ થતું હોય છે. એટલે અત્યારે હું તમને એવું કહું છું કે તમે ફોકસ કરો તમારું કેરિયર બનાવવામાં તમે સારા માર્ક્સ ને તમારે સારો ગ્રેડ
અને તમારું નોલેજ ડોમેનને ઇમ્પ્રુવ કરો. અને તમે જેમ બતાવ્યું કે જે આવી એક્ઝામ્સ છે એની અંદર ઈસરો અલગ અલગ રીતે, હા એક બીજું બી વસ્તુ તમને કહીશ, નોટ ઓનલી ફોર ધીસ બીએસસી કર્યા પછી ને એના માટે, ઓવરઓલ જનરલ જેટલા બી સ્ટુડન્ટ ને લોકો ભણતા હોય છે પર્ટિક્યુલરલી બારમાં ટ્વેલ્થ ની અંદર, 10th, 11th, 12th છે, એમાં તમે આ મેસેજ પાસ કરજો કે જેમ કે IIST કરીને છે, ઇન્ડિયન ઇન્સ્ટિટ્યૂટ ઓફ સ્પેસ સાયન્સ ટેકનોલોજી, જે ત્રિવેન્દ્રમમાં બનેલી છે, એ બહુ જ સરસ ઇસરોની જ કોલેબોરેશનથી બનેલી ઇન્સ્ટિટ્યૂટ છે. એની અંદર તમે 12th સારા ગ્રેડ્સ લાવો તો તમે JEE એક્ઝામ અને સ્ટેટ બોર્ડની એક્ઝામ આપીને એની અંદર તમે એડમિશન્સ લઈ શકો. તો એની અંદર તમે BTech, MTech અને PhD સુધીનું તમે કામ કરી શકો છો. અને ભણી ગયા પછી તમને ઇસરોની અંદર એબ્સોર્બ થવાની બહુ જ હાઈ પ્રોબેબિલિટી હોય છે. તો ત્યાં એ રીતે પણ તમે સ્ટુડન્ટ્સ એટલે અહીંયા રિક્રુટમેન્ટ થતું હોય છે. અને એક ઓપનલી જ્યારે ન્યૂઝપેપર થ્રુ બી થતું હોય છે ને, આવી એક્ઝામ્સ એન્ટ્રન્સ એક્ઝામ આપીને પણ થતું હોય છે. પણ એમાં કોમ્પિટિશન્સ બહુ ટફ હોય છે. સો યુ હેવ ટુ ડુ અ લોટ ઓફ હાર્ડ વર્ક. એટલે તમે અત્યારે ટાઈમ વેસ્ટ કર્યા વગર તમે મેક્સિમમ તમારું નોલેજ ડોમેન બનાવો અને તમારું એકેડેમિક રિપોર્ટને બહુ જ ઇમ્પ્રુવ કરો. ડીકે, હા જી સ્ટુડન્ટ અને મેં જેમ કીધું એવી રીતે દર્શન કહીએ તો જબરજસ્ત, મતલબ આંખો ખોલી મારી પણ, અમે તો કામ કરીએ છીએ તો પણ, અને આપ બધા જોઈ શક્યા હશો કે જે હું કહેતો હતો, એગ્રીકલ્ચર થી લઈ બોટની થી લઈ ઝુઓલોજી સુધીના સાયન્ટિસ્ટ ને સાયન્સના સબ્જેક્ટ્સને લેવામાં આવે છે. સૌથી વધારે જે સાયન્સમાંથી લેવામાં આવે છે એ ફિઝિક્સ છે. એ ઓબ્વિયસ છે, એડેપ્ટેશન સબ્જેક્ટનું થોડું વધારે છે અને એની ટ્રેનિંગ ભણવાની એવી છે કે જેની અંદર મેથેમેટિક્સ એમ્બેડેડ છે. પણ દરેક સાયન્સ, જીઓલોજી, જીઓ ફિઝિક્સ બધી રીતના જે ભણ્યા હોય છે, આપણે ત્યાં તો એમાં છોકરાઓ ઓછા ભણે છે, પણ આવા કેટલાય સબ્જેક્ટ છે. એટલે બીએસસી કરીને કરવું એ તો વિચાર કોઈ ના કરે, એ તો અમારી બિલકુલ સલાહ છે. એમએસસી મિનિમમ ટોપ ગ્રેડ સાથે અને સારા માર્ક સાથે કરે તો બહુ ઘણી બધી ઇન્ટરવ્યુઝ એમએસસી ના બેઝ પર પણ અમારા ત્યાં કન્ડક્ટ થાય છે સાયન્ટિસ્ટ બનવા માટે. અને એમએસસી કર્યા પછી પીએચડી કરીને આવે તો એના માટે 24 કલાક 365 દિવસ ઇસરોના પોર્ટલ પર એપ્લિકેશન પોતાની મોકલી શકે છે અને રિક્વાયરમેન્ટ આવે સબ્જેક્ટની તો એમને બોલાવવામાં પણ આવે છે. એટલે એમએસસી અને દર્શનભાઈએ કહ્યું તે પીએચડી કર્યા પછી તો એની પોસિબિલિટી ઘણી વધે છે. હવે વસ્તુ જ એ થાય છે કે એમએસસી કર્યા પછી કેમ અમે એમ કહીએ છીએ કે ટોપ ગ્રેડ, કેમ કે આખા ભારતની અંદર 100 થી ઉપર યુનિવર્સિટી છે, એકેડેમિશિયન્સ તો જાણતા જ હશે. તો ઈસરો પછી કેવી રીતે આમાંથી ટેલેન્ટને શોધે? એટલે ઓબ્વિયસલી પછી એન્જિનિયરિંગ સાયન્સ બધામાં ICRB અને રિટર્ન પ્લસ ઇન્ટરવ્યુ અથવા અમુક જગ્યાએ ડાયરેક્ટ ઇન્ટરવ્યુ, મેચ્યોર્ડ પોસ્ટ હોય છે ડિપેન્ડિંગ અપોન રિક્વાયરમેન્ટ. એ સિવાય ઘણા બધા પ્રોફેસર્સ સાથે અમે પોતે કોલાબરેટ કરતા હોઈએ છીએ, અથવા દર્શનભાઈએ બતાવ્યું તો રિસ્પોન્ડ દ્વારા પ્રોફેસર્સ ઇસરોનો કોન્ટેક્ટ કરે છે, એની અંદર પ્રોજેક્ટમાં કામ કરે છે છોકરાઓ. તો એમએસસી કરેલા છોકરાઓ ત્યાં રિસર્ચ ફેલોશિપ સાથે પણ જોઈન કરે છે અને એ કામ PhDમાં પણ કન્વર્ટ થાય છે. એટલે એ પણ એક ઓપોર્ચ્યુનિટી રહે છે. એટલે એક જોબ માટેની પણ ખરી અને રિસર્ચની પણ પોતાની અમુક ઓપોર્ચ્યુનિટીઝ પ્રોજેક્ટની અંદર કામ કરવાની હોય છે. અને આપણે ઘણા બધા સ્ટુડન્ટ અત્યાર સુધીમાં ઉપયોગ એનો કરી ચૂક્યા છે. સો મને થયું કે થોડી આ વસ્તુ પણ બહુ સરસ થયું મેહુલભાઈ, તમે ખરેખર સારી રીતે એક્સપ્લેન કરી અને સ્ટુડન્ટને એન્કરેજ કર્યા. Thank you, sir. Thank you, Mehul, sir. And thank you, Darshan, sir. So, last one question from our panelist. Sure. Mr. Chintan Panchasra, can you please unmute and ask your question? Thank you. Sir, I really enjoyed, we really enjoyed both the talks. Sir, I had just one small question that usually so many projects are going on in ISRO at a time, as you are one of the deputy project director,
My question is, in spite of having this much projects at a time, then when sometimes such a cyclone like Tauktae or any comes, then how the priority is decided that the, which project is to be taken to be priority, and how the work is going on in that? Yeah, how the priority is decided? Yeah, definitely. ISRO mein ज्यादातर काम जो होता है वो टीम वर्क होता है. काफी बहुत सारी टीम बनी हुई होती है. और ये जो आपने क्वेश्चंस पूछा कि हर एक प्रोजेक्ट की अलग अलग प्रायोरिटी पे इसको हम आगे बढ़ाते हैं डिपेंडिंग अपॉन द रिक्वायरमेंट्स. और कई प्रोजेक्ट्स में कई बार हर्डल्स भी आ जाते हैं तो वो प्रोजेक्ट थोड़े पीछे छूट जाते हैं. कई प्रोजेक्ट्स की प्रायोरिटी देश के लिए बहुत बढ़ जाती है तो इसको हम इसको पुश करते हैं आगे जाते हैं. बट इसरो में बहुत ही इट्स अ टोटली टीम वर्क. जैसे क्रिकेट मैच होती है खेलते हैं 11 लोग बट इसके पीछे आप देखेंगे कि पूरा रिकॉर्ड में इसका लाइव टेलीकास्ट से लेकर पूरी जो बैकएंड में काम करती है. सिमिलरली यहाँ इसरो में भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं. मैं और मेहुल भाई तो एक्चुअली लोगों का बनाया हुआ मेहनत किया हुआ काम आप सबके लिए पहुंचा रहे. तो जैसे आपने बोला कोई साइक्लोन आता है तो उसके टाइम पे आप क्या होता है. एक्चुअली हम टेक्नोलॉजी और एप्लीकेशंस बना के टेक्निक्स बना के जो ऑपरेशनल एजेंसी है इनको हैंड ओवर कर देते हैं. इसरो कोई भी चीज का ऑपरेशन पॉइंट ऑफ व्यू नहीं करता है. हमारा मेन मकसद R&D है. रिसर्च एंड डेवलपमेंट में ही हम फोकस करते हैं. तो जैसे ये साइक्लोन तौकते आया था तो इसका पूरा डेटा डिसेमिनेशन इसका फोरकास्टिंग इसकी जो एडवाइजरीज है वो सब IMD करती है. बट इसका सैटेलाइट का जो सेंसर्स है इसको डिटेक्ट कैसे. तो अभी नेक्स्ट आने वाले सालों में हम और कैसे बढ़िया कैमरा बनाएंगे ताकि और हमको मोर एक्यूरेटली रिजल्ट मिल सके तो हम वहां पे ज्यादा काम करते हैं. और दूसरा इसरो 24/7 चलता है. पूरे जितने भी मेहुल भाई ने बताए ना इंडिया के जो सेंटर्स है वहां दिन रात काम चलता रहता है. काफी टीम मेहनत करती है. तो मैं जहां तक समझाऊं कि मैंने क्वेश्चन आपको दिया फिर भी आपको इसमें डाउट है तो आप फिर से कुछ पूछ सकते हैं. No sir, thank you so much. Okay, thank you. Priyanka ma'am, now you carry forward. Actually, मैं just बताना चाहता हूँ कि जैसे ये हमारी अलग-अलग web portals हैं, मैंने पहले already आपको बताया, तो Vedas, Bhuvan and Mozdev. तो हर एक portal की अलग-अलग अहमियत है और वहाँ पे आप देखेंगे जैसे Mozdev में near real time में ही आपको data मिलेगा. आप एक बार यहाँ पे sign up करेंगे तो ये एक मैं डेमो देना चाहता हूँ कि कई लोगों को ऐसा होता है कि डेटा कहाँ से मिलता है. तो एक ही बार आपको ये यूजर रजिस्ट्रेशंस करवाना है जिसमें आप आपकी पर्सनल जो पर्पस है तो बेसिकली रिसर्च और एकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू है तो आपको इस हिसाब से डेटा का एक्सेस मिल जाएगा. और लॉग इन करके तो मैं आपको एक ग्लिप्स देना चाहता हूँ कि कैसे डेटा अवेलेबल है. जस्ट ज्यादा मैं टाइम नहीं लूंगा क्योंकि ये यूजर्स को बेसिकली यही होता है स्टूडेंट्स को हम डेटा ले कहाँ से. तो ये जैसे मैं रजिस्टर्ड यूजर हूँ आप भी रजिस्टर्ड यूजर हो जाओ तो इसके अंदर सैटेलाइट्स रडार सैटेलाइट सिलेक्ट करेंगे तो जितने भी सैटेलाइट्स का डेटा अभी यहाँ Mozdev में इतने सारे सैटेलाइट्स के डेटा अवेलेबल है तो वो जैसे इमेजर पेलोड है तो हर एक सैटेलाइट में कितने तरह के कैमरा है और पेलोड है इसके बारे में बताए जाएंगे. फिर आपको बताएंगे कि भी कौन सा प्रोडक्ट्स लेना है तो ये पूरी प्रोडक्ट की लिस्ट है. तो ऐसे करके आप इसको ऑर्डर कर देंगे. जैसे ही आप इसको ऑर्डर करेंगे तो आपके ऊपर एक ही मिनट में इसका दर्शन भी है. LST करो. हाँ LST करो जी. हमारी टीम नो. हाँ तू निकली यू पांच L2B LST राइट SST करियो कशो मत नो इट्स ओके. LST सॉरी या ना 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 इट्स ओके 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 गो गुड. एंड जैसे डे वाइज तो ऐड टू कार्ट करेंगे तो ये जैसे आप डेटा ए ऑर्डर होगी आप इसको ऑर्डर करेंगे तो इसका ऑर्डर बन जाएगा. इसका प्रीव्यू भी कर सकते हैं
कि भी ये कैसे प्रोडक्ट बनी हुई है, तो और ये डेटा आप जैसे प्लेस ऑर्डर करेंगे तो आपके अकाउंट्स में वो डेटा आ जाएगा और इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस तरह से अलग अलग, हाँ मेहुल भाई कैन यू थ्रो सम लाइट ऑन दिस? दिस इज एक्चुअली फ्रॉम इनसेट 3D। बच्चों को जान के खुशी होगी कि जोशीपुरा साहब के साथ भी ये बच्चे पढ़े हुए थे, उनके साथ हमने काम किया रेडिएटिव ट्रांसफर मॉडलिंग ऑफ लैंड सरफेस टेम्परेचर रिट्रीवल के लिए, जो पूरे सरफेस कैसे गर्म होती है और पूरे एटमॉस्फेयर से कैसे प्रोपेगेट होके सैटेलाइट तक पहुंचती है और उसके इन्वर्जन पे, उस पर काम करके हमने ये लैंड सरफेस टेम्परेचर एवरी हाफ एन आवर सिस्टमेटिकली इंडिया एंड सराउंडिंग पे किस तरह से क्लाउड फ्री डेटा सेट्स में टेम्परेचर दिखेगा, सरफेस टेम्परेचर। PhD है वो लड़का, आज अभी साउथ गुजरात यूनिवर्सिटी में लेक्चरर की पोस्ट पे भी है। ही डिड PhD विथ मी ऑन दिस पर्टिकुलर टॉपिक। तो ये अलग अलग जगह पे कैसे टेम्परेचर घटता बढ़ता रहा, सरफेस टेम्परेचर जो क्रॉप से लेके जियोलॉजिकल एप्लीकेशन से लेके कई एप्लीकेशंस में इसका उपयोग होता है। तो अभी जो है इस तरह के डेटा सेट्स को आप अगर देखोगे जहां क्लाउड बीच में आके चला जाता है तो सरफेस टेम्परेचर का ज्यादा मतलब नहीं रहता है। आप मई महीने में या उसमें देखोगे अप्रैल वगैरह में तो जबरदस्त आपको पूरा ऑस्ट्रेलिया से लेके ऊपर तक का जो एशिया का काफी बड़ा पोर्शन है वो उसमें। तो इस तरह से कई प्रोडक्ट्स हैं। डेफिनेटली ठीक है प्रियंका मैम। सो बेसिकली ये इस तरह से आप मॉजडेक, वेदास और भुवन को सर्फ करके डेटा डाउनलोड करके आप यूज कर सकते हैं, रिसर्च कर सकते हैं। सबको फिर से मैं बोल रहा हूँ धन्यवाद, थैंक यू। Thank you so much, sir. Seriously, it was really amazing because most of the participants, not only participants, like most of the citizens of India, they are totally unaware of such kind of programs that are going on ISRO, and you actually made us aware. This was really wonderful, sir. Thank you so much. Thank you. Okay, so moving forward, I hope that participants have got their answers to all the questions regarding their career, regarding their technical issues. I hope that you have it. So moving forward, I would request Pooja to you. Thank you, ma'am. And welcome once again to all the participants in today's live quiz session. As promised yesterday, we are again here with a few questions that has already been discussed by our eminent speakers. And I guess you all are already aware of the quiz instructions. So everyone, please kindly go to your chat box and click on the link provided, that is www.menti.com, and enter the code provided in the chat box, that is 3261098. And this code and the link is also displayed on the screen. Okay, so I can see maximum participants 59 have joined the game. So it would be better if few more can join. You just have to go to the link और आपको वहाँ पे enter करके code enter करना है और आपको अपना name select करना है and make sure कि आप अपना जब name enter करो तो proper name आप enter करो, do not add any nicknames. Okay, shortly we'll start. We have 78 participants now. Okay, so likewise yesterday, today we have total 3 questions with options and 25 seconds to answer each question. And kindly remember to get on the top of the leaderboard. You need to select the correct answer as fast as you can or within seconds. While this quiz, live quiz, you can switch your tabs also to attend the quiz and see the leaderboard.
So now let's get started with the very first question. Okay, I guess the participants are still joining. So that's why it will take a few seconds for the first question to appear on the screen. Okay, so let us go for the first question. Okay, on your screen, you can see the first question, that is, when was the first sounding rocket launched from Tumba? And the options are December 20, 1960, November 21, 1963, June 5, 1980, and October 20, 1980. So kindly select the correct answer. You have now 9 seconds left. Time's up. Okay, let us see. Okay, maximum 42 participants have answered it correctly. That is November 21, 1963. Now let us see the leaderboard. Okay, participants can switch back to the Zoom screen to view the leaderboard. Okay, now on the top, we have named MP with 935 points leading the Menti quiz. So let's see what happens in the next two questions. So get ready for the second question. You can switch back to the Menti quiz tab. And here we go for the second question. And the question is, Planck's law is what type of remote sensing? Options are optical, microwave, thermal, none of these. Eight seconds left. Okay, 3, 2, 1, and time's up. Okay, so now again, maximum participants have answered it correctly. 45 have said that thermal, the answer is thermal, and it is the correct answer. So now let us go to the leaderboard. Okay, positions are changing. Now we have on the top Khyati with 1876 points. And now we have the last question of this Menti quiz. So let us see who will be the winner of this day two webinar. Okay, so here we go for the last question of our Menti quiz. And the question is, what is the height of geostationary satellite orbit? And the options are 20,000 kilometers, 36,000 kilometer, 5,000 kilometer, 800 kilometer. Three seconds left. Time's up. Okay, so again, the participants have answered it correctly. I guess all the participants have listened to our eminent speaker's talk very carefully. So the answer is 36,000 kilometer. Now we'll move to the leaderboard.
This will show the final result. So all the participants are requested to get back on the Zoom screen to view this leaderboard. Okay, so finally we have our winner, and that is Rakesh with 2,835 points. Many, many congratulations to Rakesh. You are on the top of our leaderboard. So this was the end of our mentee quiz, and I guess this was an exciting interaction with all the participants. Thank you all for joining with us, and probably you all have enjoyed this mentee quiz. Thank you. Now moving to the next is your valuable feedback. So we would appreciate it if you would be willing to share your feedback with us. The feedback link will be shared in the chat box very soon, and you will be provided 15 minutes to fill that form. And after filling the feedback form, you will receive an e-certificate through email. So remember, the link will be open for just 15 minutes. So you have to hurry, you have to fill the form within that allotted time. Thank you. Now over to you, Priyanka ma'am. Thank you so much, Pooja ma'am. So as we are actually at the end of the session of this webinar, so before we end up, I would request Dr. Dipshika Penuli to give vote of thanks. Over to you, ma'am. Okay, thank you, Priyanka ma'am. Okay, hopefully I'm properly audible now. Yes, ma'am. Hello, am I properly audible, ma'am? Yes, ma'am, you're audible. Okay, thanks, Priyanka ma'am, once again. First of all, good noon to one and all present here. I hope you all have enjoyed the whole session, because I personally enjoyed a lot. Any information is there, basically, from which I enjoyed it a lot. So I'm sure you will also take a new learning to your home. With regard, this is my honor and privilege to propose my vote of thanks on behalf of Department of Physics, MUIS, Ganpat University. Thank you once again for being with us on this Sunday. Firstly, I would like to pay my sincere gratitude to all the honorable speakers, Professor Dr. K.N. Josipura, Dr. Vishal Joshi, speakers of the day one, Dr. Mehul Pandya, Mr. Dalsa Patel sir, speakers of the today's session, for sharing their valuable time and enlightened us and the young minds and energetic minds present out here. Secondly, I'll offer my deepest regard to all the IIPT members, particularly Dr. Rajshree Jotania ma'am, Professor Physics Department, Gujarat University, for her presence during the webinar. My deep regards goes to SAC ISRO for making us aware about the current scientific activities through ISRO happening around us. I also thanks to Dr. R.J. Pathak, Head of Physics Department, Palanpur Science College, and Dr. V.D. Patel, Head of Physics Department, Science College, for their constant support. My sincere most thanks to our respected patron in chief, Padam Sri Ganpat Bhai Patel, Dr. Mahen Sharma sir, Pro Vice Chancellor, Ganpat University, respected Dr. Amit Patel sir, Executive Registrar, Ganpat University, Dr. S.S. Pancholi sir, Executive Dean, Principal of Pharmacy, Ganpat University, Professor Dr. Amit K. Parikh, Dean, Faculty of Science and Principal, MUIS, for their guidance and encouragement to make this webinar hugely successful. I must mention my deepest sense of appreciation to Dr. Digis K. Patel, Coordinator and Head of Physics Department, MUIS, Ms. Manali Shah, Mr. Hemal Khatri, for being there to execute the whole event on this virtual platform and always being our backbone during the entire preparation to make it successful. How can I forget to thank my entire core committee members, including Dr. Kumar Yadav, Ms. Pooja Sharma, for conducting such interesting mentee quizzes, Ms. Priyanka Patel for wonderful anchoring and handling the session very smoothly throughout the webinar, Ms. Kinjal Patel, Ms. Neema Patel, Mr. Harsh Vyas for their technical support during the running session.
thanks are also goes to all department coordinators and every member of MUIS Parivar for much needed support and inspiration. Lastly, the huge thanks to all the student participants, educators, teachers, without whom this wouldn't have been possible ever. You inspire us to return with bigger and better events in near futures. So thanks once again, one and all out here. Thank you so much.